We believe that this training will allow you all to gain a better understanding of patent and design. Now, I would like to invite you all for Ma Saraswati Vandana. Play.
better display, to less electrical energy, etc. So this LED display comes under patent part. Then, if we open the machinery of this laptop, we find this type of circuit structure. In this circuit structure, various diodes, transistor, capacitor, resistor, etc. are designed in a particular manner so that better efficiency of this particular laptop can be obtained. So this circuit design can intellectual property or SICLD, that is semiconductor integrated circuit layout design. Now any device nowadays comes with a manual in which written expressions are there on the topic how to use that particular device. This literary document can be protected under copyright. So we have seen basically all the intellectual properties in a device. Now what exactly is the meaning of, as already being said by ma'am, that intellectual property is the creativity of mind. It is intangible property. Whenever some thought in the brain of human mind combined with some source resources and labor and then becomes a property, and the right associated with this property called intellectual property rights. Quite important, because using this aspect of law, you can protect your creativity. No third person can copy or sell your creativity without your permission. But this is possible. You can exclude others from your novel or your design, and also you can all of science and technology, whenever you process or having some advancement some or that particular invention, patent
government of India in India to a person. That person can either be an inventor or his or her assignee or legal heir. Now, what exactly is the meaning of patent? It gives exclusive right to stop others from making, using, vending and importing. So if you have, then you can exclude others from using that particular product and process. Similarly, the third person cannot import without your permission. This right, that is patent, is granted only for limited time period, and that time period is 20 years. So if you have a patent for an India giving patent, because one of the main and only if you pay the renewal fee. If you do not pay, then your patent will cease to exist. Now there are some instances where an inventor, being a research person, do not have some kind of information about form, fee, etc. Then in that case, he or she can hire a patent agent who is a link between inventor and the patent office. He or she has the knowledge of all the information about form, fee, etc., about Act, Patent Act 1970, and Patent Rules 2003.
appointment of patent agent is not compulsory, but it is, you can choose whether to opt for it or not. Now we have discussed that patent is all about inventions and how invention is defined in the section 2 of the Patent Act 1970. We will see it. Just for an example, you can see the first image. This invention is of year 1856. This is an efficient pankha pulling machine. You may say that this is quite obsolete nowadays, but we are talking about 1856. So anything can be intellectual property at certain period of time and not now. Similarly, there are various inventions, phonograph and light bulb by Edison, telephone by Bell, aeroplane by Wright brothers, rabies vaccination and penicillin, etc. So you can see the broad spectrum of the invention for which an inventor can get the patent. Now we can talk about some famous Indian inventions. In the first image, we can see the Tata Nano car. This is quite affordable car. Since it is quite compact, therefore various technologies, for example, compact engine, compact window structure, etc., need to have separate technology, and patent for that particular technology is with Tata Motors. In the next example, we can talk about hepatitis B vaccine. This vaccine was quite the vaccine made by US and Europe was quite costly, and we could not afford that in developing countries. But after having this indigenous vaccine, we are able to make possible to include this vaccine in our universal immunization program. In the third image, we can see the Jaipur foot, again affordable prosthetic, therefore can be used significantly in the developing countries. In this slide, we can see various technologies that make our lives quite simpler and advanced. In the first image, you can see a baby shower protector cap, quite simple. But in the second image, you can see quite complex idea in which the projector is attached to the bracelet so that you can control the mobile phone without actually having mobile phone with you. So this is quite advanced technology. In the third image, you can see a product. We need to consider that patent is given only for either a product or a process. So in the third image, we can see this rectangular product using which one can use this card with mobile phone. We all are aware of using card with some machine, but by this device we can use it with the mobile phone. In the last image, we can see the example of drone. Again, this product has many patents, such that overall product is being used for surveillance, for delivering medicine and food products in the remote areas, and hence making the life more easy. Now we will discuss the criteria of patentability. Assume you have invented some product or process and you want to file for the patent. First criteria is your invention should be novel.
Novelty means before the application date, your invention should not be in the public domain throughout the world. If it is already in the public domain, if it is only in the public already in the public domain, somehow echo is coming. Please mute yourself. Okay, first is novelty, second is inventive step. Your invention should have inventive step. I request you please mute yourself because echo is coming. So second criteria is inventive step. And the third criteria is that your invention should be capable of industrial application. Whatever you have invented should be able to use or made in the industry. Then only you can get patent for that particular invention. Now, even if these three criteria are satisfied, but your invention comes under Section 3 and 4 of the Indian Patent Act 1970, then you will not get patent for that particular invention. Section 4 talks about atomic energy. If your invention is related to atomic energy, then you will not get patent for that invention in India. Section 3 has various subsections according to which any frivolous or obvious, any invention contrary to well-established natural law, any invention which can be injurious to public health, or a mere derivative of known substances, or a discovery of scientific principle, or a method of treatment, method of agriculture, method of horticulture, cannot get patent in India. Last point is quite important. A mathematical or business method or a computer program per se cannot be patented in India. A computer program can be protected under copyright, not under patent. Now, how to file? First of all, you need to fill Form 1. All the basic details, that is the applicant name, nationality, inventors, title of the invention, address for service, etc. should be mentioned in the Form 1. In the Form 2, you need to give the details of the invention. By detail, we mean that title, abstract, drawing, description of the drawing, description of the invention, etc. And claim is the most important part of Form 2. Then, if you have filed for same or similar invention in any foreign country, then you need to tell about this in Form 3. After Form 3, Form 5 should be filled with details of all the inventors. So, for filing, you need to fill Form 1, 2, 3, and 5. But you will get you may get a patent if and only if it is examined. And for this, you need to give the request for examination in Form 18. Form 18 has timeline. Within 48 months of your filing date, you need to fill that form. Otherwise, your application deemed to be withdrawn. Now, fee. If you are a natural person or startup or small entity or educational institute, then filing fee is 1600 rupees. And request for examination fees is 4000 rupees. But
if you are another legal entity other than these, then filing fee is 8,000 and request for examination fee 20,000. All the fee structure and basic timelines are given in the patent rules. You can download the patent rule, patent act, manual, frequently asked question, etc. from the ipindia.gov.in. Now you can file either by offline mode or online mode. For offline mode, we have four offices in Delhi, Mumbai, Kolkata and Chennai, and you need to file according to jurisdiction. For online filing, you need to go to this website and you can file if you have digital signature of class 2nd or 3rd or e-signature. Then you can file online. This is the screenshot of the module by which you can file. This slide is important from the point of view of educational institute. This is about expedited examination. Previously, patent examination and granting process used to take a long time. Long time means more than 5 years. But under the provision of expedited examination, this process is quite fast. But all the applicants cannot file for the expedited examination. If the applicant is a startup, small entity, or female, or any department or establishment belonging to government, then the applicant can file for expedited examination. And RQ, request for examination, should be given in the form 18A. This is the basic timeline. I don't think we need to go into details. It just tells about the timeline you need to follow for patenting during the examination, during the opposition, etc. This is the patent certificate. In the patent certificate, all the basic information is mentioned. The application number, the patent number, the date of filing from which 20 years is being calculated, that is the expiry date is written in the certificate. At the end, it is written that this patent is valid for 20 years if and only if you pay the renewal fee. Here you can see the title of the invention and the applicant. If you need to have name of inventors in the certificate, you can fill form 8 to include name of inventor in the certificate. So this is all about patent. Now next, intellectual property will be discussed by my colleague Mr. Rahul. He will be talking about designs. Thank you for listening. Thank you, ma'am. Vinita Swell, ma'am. Okay, ma'am. Thank you, ma'am, for giving such a clear and concise presentation on topic patent. Yes, sir. Thank you, sir. Sir, all the questions will be. We will deal with all the questions at the end of the session if there are any. Okay, okay, ma'am. Okay. Next speaker. Now would like to introduce Mr. Abhishek Kumar Pandey, Senior Examiner. Sorry, sir. Okay. Sorry to interrupt, sir. Actually, Abhishek Pandey sir will be taking up the trademark and GI, and he will be taking up in the last. For okay. The time being, I'm here. I will be taking care of design. Though this topic was assigned to the Miss Vinita Swayal, and she had taken up the design. And Lakshmi Meena ma'am is on the way to the office. Due to some reason, she was out of the office. Okay, I am taking care of this design. Sir, name please. My name is Rahul Dakar. I am examiner of patent and design. Okay, sir. Colleague of the ma'am. Okay, sir. Okay. Please continue, sir. Yes, sir. Thank you. Hello, everyone. So, till now, you have
gone through the technical aspect of a product. When we talk about the technicality, when we talk about the science and technology, when we talk about the design, inventions or inventor, we must focus that it belongs to the field of patents. We need to get it registered on the patents. But when we look the aesthetic part of the product, how the product is appealing to a person or the customer, how the product looks, how is the shape of the product, what are the color inculcated into that product. When we talk about the aesthetic or the visual appearance of the product, it is covered under the design. So without to delay further, I will take up you to the definition of the design. Sorry. So definition is, design is an ornamental aesthetic aspect of an article. Article किसी भी product का product को हम लोग article कह रहे हैं, किसी भी product को एक article कहेंगे. जब उस जो product होगा उसको किसी shape में या किसी configuration में या फिर उसका कोई pattern वगैरह apply कर दिया जाता है या फिर ornamental या फिर उसमें line या colors किसी भी तरीके से उसको 2D shape दिया जाता है या 3D shape दिया जाता है उस article को, तो वो एक design का aspect हो जाता है. यहाँ पर आप लोगों को मैं थोड़ा सा बॉलीवुड मूवी में ले जाना चाहूंगा. प्रोबेबली यू ऑल ऑफ यू माइट हैव सीन अ मूवी दैट टार्ज़न द वंडर कार. एक मूवी थी जिसमें अजय देवगन जो फिल्म का एक्टर था उसने एक डिजाइन बना हुआ था कार का. आफ्टर दैट ही अप्रोचेस टू अ एमएनसी, उनको वो डिजाइन शो करता है कि ये कार का डिजाइन है. और अल्टीमेटली व्हाट दैट एमएनसी डज, दे गेट दैट कार डिजाइन रजिस्टर्ड ऑन देयर ओन नेम, नॉट ऑन द नेम ऑफ दैट एक्टर अजय देवगन. तो उस केस में डेप्यूट पार्टी कौन था, अजय देवगन था. उसने वो डिजाइन को रजिस्टर नहीं करा रखा था, राधा कंपनी ने उसको रजिस्टर करा लिया अपने नाम पर. सो दिस काइंड ऑफ थेफ्ट इज वेरी मच पॉसिबल इन द फील्ड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. सो इट कैन बी अ डिजाइन, इट कैन बी अ पेटेंट, इट कैन बी अ कॉपीराइट. आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आपने जो अर्न की प्रॉपर्टी, आपकी जो क्रिएटिविटी है उसके थेफ्ट, उसको चुराने के लिए कई लोग बैठे हुए मार्केट में. और इनफैक्ट हम लोग आज के टाइम पर अगर देखा जाए तो कई जगह पे चलता है. हम लोग ट्रेडमार्क में देख लीजिए, एडिडास के एबिडास, रीबॉक के रीबॉक, पुमा के पामा, इस तरीके से बहुत सारे आपको कई सारे मार्केट में दिख जाएंगे जो कॉपी बनाने में लगे हुए हैं. वो फोर्ज करते हैं उस चीजों को, इवन विद द सेम नेम इटसेल्फ. एडिडास का एडिडास नाम से भी डुप्लीकेट प्रोडक्ट आ जाते हैं, पायरेसी कंटेंट आता है. तो चुराने के लिए, आपके क्रिएटिविटी को चुराने के लिए काफी लोग हैं मार्केट में. लेकिन बेटर है आप उसको प्रोटेक्ट कराओगे, तभी जाके आप उनके लीगैलिटी के लिए आप फाइल कर सकते हो, कोर्ट केसेस कर सकते हो. तो लेट मी कम बैक टू द डिजाइन पोर्शन. तो डिजाइन का जैसे मैंने बताया था, प्रोडक्ट में, किसी भी प्रोडक्ट में या आर्टिकल, यहाँ पर आर्टिकल वर्ड है, आर्टिकल एज पर डेफिनेशन, आर्टिकल में जो हम लोग ये शेप, कंपोजिशन, पैटर्न, ऑर्नामेंट, लाइन कलर, 2D या 3D डिजाइन, ये सब चीजें जब इनकल्केट कर देते, उसमें डाल देते हैं, तो वो डिजाइन की कैटेगरी में आ जाता है. एंड द प्रोसेस बाय विच इज बीइंग मेड, वेदर इट कैन बी अ केमिकल वन और द मैकेनिकल वन और इलेक्ट्रिकल और एनीथिंग कंबाइंड, प्रोसेस कभी भी डिजाइन में कैटेगराइजेशन में नहीं आता. रादर प्रोसेस, इस तरीके जो टेक्निकलिटी है वो पेटेंट में गवर्न होती है. यहाँ पर सिर्फ हमारे सामने जो फाइनल आउटपुट है उसका एस्थेटिक लुक, उसका अपील, वो जो कि हम लोगों को आंखों से दिखता है, वो चीज डिजाइन में आता है. फॉर एग्जाम्पल दिस सारी का ये पैटर्न है, जो बाहर का जो डिजाइन बना हुआ है, ये डिजाइन इसका 2D टाइप का डिजाइन है. वेयर एज वी व्हेन वी टॉक अबाउट दिस फैन और दिस वॉशिंग मशीन, यहाँ पर जैसे कि 3 पंखुड़ी की जगह पे 4 पंखुड़ी कर दी है, ये वॉशिंग मशीन का कुछ अलग, पोर्टेबल वॉशिंग मशीन का कुछ अलग तरीके डिजाइन बना दिया, तो ये 3D डिजाइन हो गए. पर्स में आप देखिए, इसमें 2D और 3D दोनों ही है. फॉर एग्जांपल ये नीचे के साइड में जो पैटर्न बना हुआ है, एक 2D डिजाइन है. वेयर इज दिस स्पाइक या इस तरीके की रॉड वगैरह जो इसमें डाली गई है, वो एक का 3D डिजाइन दे रहा है. तो डिजाइन इज एन एस्थेटिक अपील. द टर्म ऑफ डिजाइन इज बेसिकली 10 years, हाउ एवर इट कैन बी एक्सटेंडेड टू फॉर द 5 more years, दैट इज इन टोटल डिजाइन कैन बी प्रोटेक्टेड फॉर 15 years. एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे यहाँ पर बहुत सारी बोटल्स हैं. The bottles which are, however, the purpose of each bottle is being same, that is carrying fluid. However, they differ in their shape, configuration. Suppose करिए कोई volume में differ कर रहा है, कोई उनके ऊपर जो pattern बना हुआ उस case में differ कर रहा है, कोई size में differ कर रहा है. तो इस manner में ये अलग अलग aesthetic appeal दे रहे हैं, अलग अलग look दे रही हैं. और ये अलग अलग look होने के कारण इन हर एक bottle का price अलग होगा. तो यहाँ से हम लोग क्या समझते हैं कि अगर डिजाइन किसी भी चीज पर लगाया जाता है, किसी भी आर्टिकल पर जाता है, तो उस आर्टिकल की क्या है, वैल्यू बढ़ जाती है. अपकमिंग स्लाइड्स में जैसे यहाँ पर आप देखिएगा, कुकीज बहुत सारी रहती हैं, बिस्किट्स बहुत सारी रहती हैं. फॉर एग्जांपल मोनाको बिस्किट्स है, ये ब्रिटानिया की बिस्किट है.
पाले जी की बिस्किट आती है, हर किसी का एक डिजाइन अलग रहता है, और उनका जो डिजाइन रहता है वो उनके प्रमोशन या फिर एडवर्टीजमेंट करने का भी एक तरीका रहता है। फॉर एग्जाम्पल वी आर टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ दिस ब्रिटानिया बिस्किट, इट इज राउंड इन शेप एंड इट इज हैविंग अ स्माइली काइंड ऑफ डिजाइन ऑन इट। ये स्माइली काइंड ऑफ डिजाइन की वजह से बच्चों के लिए काफी ज्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है, वो बच्चों को ये खुशी वाला ये स्माइली सिंबल देखते हैं तो इसकी साइड में ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इसकी वजह से इनकी मार्केटिंग में भी इजी हो रहा है और साथ ही साथ इनका प्रोडक्ट का कंजप्शन भी ज्यादा हो रहा है, और ऑब्वियसली प्राइस भी स्लाइट हायर रहती है इनकी, क्योंकि इस डिजाइन के चक्कर में, क्योंकि इनकी डिमांड ज्यादा है। और इनका प्रमोशन करने का तरीका रहता है जैसे वाई शुड वी स्टार्ट अ मॉर्निंग विद अ स्माइल, इस तरीके से हम लोग अपने दिन की शुरुआत क्यों ना एक खुशी के साथ में करें, एक स्माइल के साथ में करें, तो इस तरीके से इनका प्रमोशन एडवर्टीजमेंट भी होता है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक क्लास लिखी हुई है 0101, तो बेसिकली ये क्लास कहलाती है लोकार्नो क्लासिफिकेशन। डिजाइन में टोटल 32 क्लासेस हैं, 32 क्लासेस डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में। फॉर एग्जांपल 0101 यहाँ पर जो क्लासिफाइड है वो 01 फूड स्टफ से रहती है, उसकी सब क्लास 01 है वो बेकरी से रिलेटेड होती है। तो इसलिए ये क्लास आपको मैंडेटरी, आप अगर कोई डिजाइन फाइल करने जा रहे हो, से इट कैन बी या कार डिजाइन, फर्नीचर डिजाइन, फूड स्टफ, आप किसी भी तरह उसमें आप क्लास आइडेंटिफाई कर लीजिए, क्लास आपको मेंशन करनी पड़ेगी कि वो किस कैटेगरी में लायक आता है। फॉर एग्जांपल क्लास नंबर 2482 मेडिकल स्टफ्स, यहाँ पर एक एग्जांपल हम लोग और देख लेते हैं। जैसे कि आपने पुराने टाइम पे देखा होगा टेबल लैंप, पर्पस सेम रहता है टेबल लैंप का, किसी भी तरह की टेबल लैंप ले लीजिए उनका पर्पस सेम है कि वो एक उस पर बल्ब लगा रहेगा और अल्टीमेटली इट विल बी इल्यूमिनेटिंग अराउंड। लेकिन हर एक टेबल लैंप की आपके मार्केट में और भी टेबल लैंप्स अवेलेबल होगी, एक बेसिक टेबल लैंप हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल एक डंडा है, डंडे के ऊपर एक बल्ब लगा के बल्ब एक टेबल लैंप है, लेकिन उसमें और इसमें टेबल लैंप पे क्या अंतर आ गया, इसकी एस्थेटिक अपील, ये लोग इसका कितना अच्छा दिख रहा है, उस अच्छे दिखने के कारण इस वाली टेबल लैंप की जो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है इसका प्राइस ज्यादा होगा। इसी तरीके से अलार्म क्लॉक भी बहुत सारी आती है, लेकिन इस अलार्म क्लॉक का रिलेटिवली प्राइस ज्यादा होगा क्योंकि इसका डिजाइन अच्छा है। हम लोग कहीं पर किसी के घर में टाइल्स देखकर आ जाते हैं या फिर हम किसी घर में जाते हैं, उसकी टाइल्स पर अगर हम लोगों को ध्यान गया कि अच्छी टाइल्स है, तो आप उसके लिए पूरे मार्केट का भी रिसर्च कर डालते हो कि उसी तरह की टाइल्स हमें अपने घर में लगानी है। तो दैट व्हाट द इम्पैक्ट ऑफ डिजाइन इज ऑन अ ह्यूमन या कस्टमर पर, उस तरीके का इम्पैक्ट डालता है डिजाइन। तो डिजाइन एक आर्टिकल, यहाँ पर हम लोग सिंगल आर्टिकल की बात कर रहे हैं, डिजाइन कैन ऑल्सो बी अप्लाइड ऑन द सेट ऑफ आर्टिकल्स हैविंग सेम जनरल कैरेक्टर। फॉर एग्जाम्पल इन ये सारी जो कैटेगरी ज्वेलरीज की है, इसमें इयररिंग्स भी है, नेकलेस भी है, बेंदी भी है, इन सबका एक जनरल कैरेक्टर सेम है, यानी कि ज्वेलरी में आ रहे हैं और ये ऑर्डिनरली साथ में ही बेची जाएंगी। हाउएवर यहाँ पे वर्ड ऑर्डिनरीली है, ऑर्डिनरली सोल्ड टुगेदर और इंटेंटेड टू बी सोल्ड टुगेदर और यूज टुगेदर। हालांकि आप इनको अलग अलग से भी बेच सकते हो, दो इयररिंग को आप सेपरेट बेच सकते हो, नेकलेस को अलग अलग बेच सकते हो। सिमिलरली हियर वी आर हैविंग टीपॉट एंड कप एंड सॉसर्स, आपको इनका सबका आप डिजाइन देख लीजिए, डिजाइन मोर ऑर लेस सेम है इनके अंदर, यानी कि पैटर्न देखिए, कलर्स कॉम्बिनेशन देख लिए, आपका सेम दिखेगा आपको। तो उस वजह से इनकी एस्थेटिक लुक भी बढ़ती है और साथ ही साथ में इनकी वैल्यू भी बढ़ती है। ये साथ में सेट में जाएंगे तो ज्यादा प्राइस मिलेगा आपको, इनकेस अगर आप सिंगल बेचोगे तो हो सकता है उतना प्राइस ना मिले। फॉर एग्जाम्पल आप सोफा सेट है, यहाँ पर 3 सीटर एंड सिंगल सीटर है, आप एक सिंगल सीटर को बेचोगे तो उतना प्राइस शायद तक ना मिले जितना आपको तीनों को बेचने के बाद मिल जाए। तो इनमें क्या है, आपके पास ऑप्शन है कि आप एक कप भी बेच सकते हो, एक सोफा भी बेच सकते हो, आप दो इयररिंग या फिर इनमें नेकलेस सेपरेटली बेच सकते हो, लेकिन जूतों के केस में आप सेपरेटली नहीं बेच सकते, आप एक सिंगल जूता नहीं बेच सकते हो, वो हमेशा पेयर में आएगा, तो इसीलिए ऑर्डिनरली सोल्ड टुगेदर। तो इसके बाद हम लोग कुछ चीज देखते हैं, जैसे कि यहां तक हो गया कि डिजाइन का पर्सपेक्टिव देख लिया हम लोगों ने, डिजाइन क्या होता है, कुछ चीजें हैं जो हम लोग डिजाइन में कवर नहीं करते। फॉर एग्जांपल ट्रेडमार्क है, ट्रेडमार्क के बारे में डिटेल में सर अभिषेक पांडे जी बताएंगे आपको। तो ट्रेडमार्क में जैसे लोगो आता है, जैसे आपने पहले स्लाइड में देखा होगा एप्पल का लोगो था, वो भी एक पिक्चर वाली क्वालिटी है, वो भी एक आर्टिकल पे अप्लाइड है, लेकिन उस तरीके लोगो जो रहते हैं लोगो एस एच डिजाइन में नहीं आते हैं, प्रॉपर्टी मार्क्स आर नॉट कवर्ड अंडर डिजाइन। आर्टिस्टिक वर्क में जैसे फॉर एग्जाम्पल आर्टिस्टिक कॉपीराइट का जो पोर्शन है वो नेक्स्ट विल बी कवर्ड बाय देवेश लोधी। सो उसमें जैसे पेंटिंग वगैरह है तो ये आर्टिस्टिक वर्क आप डिजाइन में नहीं आती है। देर आर सम सॉर्ट ऑफ लिस्ट ऑफ नो रशेबल डिजाइन, फॉर एग्जाम्पल कोई ऑप्शन मैटर, कोई वल्गैरिटी वगैरह, उस तरीके का कोई डिजाइन करना चाह रहे तो वो चीज डिजाइन में नहीं कंसिडर करते हैं। मेथड और प्रिंसिपल ऑफ मेकिंग अ डिजाइन एज वी हैव डिस्कस्ड ऑन द वेरी फर्स्ट स्लाइड, लाइक द मेथड, लाइक वेदर इट इज बींग मेड बाय अ केमिकल प्रोसेस और इट हैज गॉन थ्रू अ मैकेनिकल प्रोसेस, मेथड ऑफ मेकिंग अ डिजाइन इज नॉट कवर्ड अंडर द डिजाइन, रादर द कंप्लीट आउटकम और द विजुअल अपीयरेंस और द एस्थेटिक लुक ऑफ दैट प्रोडक्ट इज कवर्ड अंडर द डिजाइन। साइंस, एम्बलम्स, फ्लैग्स ऑफ एनी कंट्री आर नॉट कवर्ड अंडर द डिजाइन। आप कहीं पर भी आप देख लीजिए किसी भी प्रोडक्ट पे आपको अगर नेशनल फ्लैग मिल रहा है तो वो रजिस्टरेबल डिजाइन नहीं होगा, वो उसका फोर्ज कर रहा है।
आपको नेशनल फ्लैग यानी कि अपना ट्राइकलर फ्लैग या फिर नेशनल एम्बलम आपको कभी भी रजिस्टर्ड डिजाइन के ऊपर नहीं दिखेगा। सो दीज आर द क्राइटेरिया फॉर ऑब्टेनिंग अ डिजाइन रजिस्ट्रेशन। पॉसिबल इज द नोवेलिटी और ओरिजिनलिटी। आपका कुछ इनोवेटिवनेस ओरिजिनलिटी होनी चाहिए। किसी भी आप डिजाइन बना रहे हो, आप कुछ भी चीज बना रहे हो, वो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में नहीं होना चाहिए। प्रोडक्ट मीन्स प्रायर पब्लिकेशन इज नॉट एक्सेप्टेबल। आपका खुद का उसमें इनोवेशन होना चाहिए, आपका किसी से ड्राइव नहीं होना चाहिए। सो दीज टू आर द रिक्वायरमेंट। फर्स्ट वन इज द नोवेलिटी और ओरिजिनलिटी एंड नेक्स्ट वन इज द प्रायर पब्लिकेशन इज नॉट एक्सेप्टेबल। सो requirements for obtaining a design registration, first one is significantly distinguishable as we have already discussed about it. Now next one is do not comprise or contain scandalous or obscene matter, we have already discussed. Must not be contrary to the order and morality and must not be prejudicial to the security of India. Yahan par thoda sa example leta hu. For example some think like kisi person ne ek counterfeiting machine bana di hai, उसका डिजाइन आपके पास में लेकर आ जाता है कि सपोज कि ये जाली करेंसी बनाने की मशीन है और आप इस पे मुझे डिजाइन राइट दीजिएगा, तो आपको नहीं मिल सकता है बिकॉज इट इज अगेंस्ट द पब्लिक मोरालिटी। कोई किसी से वेपन का बनाता है, वेपन का डिजाइन लेकर आ जाता है आपके पास में, इट इज प्रिजुडिशियल टू द सिक्योरिटी ऑफ इंडिया, उसके लिए आपको डिजाइन राइट नहीं मिलेगा। फाइनली सो नॉट इंक्लूड एनी ट्रेडमार्क और कॉपीराइट। तो फाइनली आपके पास में एक प्रोडक्ट है, आर्टिकल है, डिजाइन भी है। डिजाइन के लिए आपने एप्लीकेशन की आपने सारी कॉपीज बना दी हैं। देन व्हाट इज द प्रोसेस, हाउ टू गो फर्दर। सो इन केस ऑफ फिजिकल फाइलिंग यू कैन अप्रोच टू एनी ऑफ द ऑफिस, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। यू आर हियर यू कैन फाइल इन ऑफलाइन मोड। हाउएवर इन केस ऑफ ऑनलाइन मोड यू कैन अप्रोच टू आर आई पी इंडिया वेबसाइट एंड कंप्लीट गाइडेंस इज प्रोवाइडेड ऑन दैट वेबसाइट इटसेल्फ। हाउएवर इन केस ऑफ फिजिकल फाइलिंग यू फाइल इन आइदर ऑफ द ऑफिसेस, it will be digitized and will be processed completely by the ILPO Kolkata, because design headquarters are situated there in Kolkata and the complete registrations process, publication and post registration process are governed by the Kolkata office. So what are the requirements which need to be fulfilled while filing the design application? First one is application fee, which is nominal for an individual or small entity or startup, it's 1000 rupees, and whereas 4000 for others. You need to file a form 1 which will be carrying all basic details like for example applicant's name, his or her nationality, address of the services in India, and this is the class name, class number which I was mentioning earlier, which class number you need to identify that in which class your article fall into, Locarno classification class number, priority data or prior registration if you have done anything prior registered, then it need to be mentioned, and a date and signature. Finally, there are two sets of representation sheet need to be filed, and you will be seeing that how representation sheet looks like. In case you are opting for any facilitating agent or attorney, then you need to file a form 21. Suppose you are working for a company, then you need to assign your right to a company, then you need to file an assignment document, and a form 24 need to be filed if in case it's a small entity or a startup. So this is the presentation sheet. It looks something like that. It will be carrying all sort of perspective view of an article. And here claim need to be made. Also disclaimer shall also be made. Let me discuss in detail. Like for example, the claim is being made that novelty resides in the shape and configuration of this article. Only the shape and configuration. No claim has been made in respect of any mechanical or other action, यानी कि इसके mechanism ये किस तरीके से बनाया गया उसके बारे में हम लोग कोई claim नहीं कर रहे हैं। हम लोग सिर्फ claim कर रहे हैं इसके सिर्फ look के ऊपर, जो दिखने में जैसा है shape के ऊपर। And second disclaimer is no claim is made by virtue of this registration to any right to exclusive use of words, letters. अगर इसके ऊपर कुछ word, letter या trademark कुछ appear होता, जैसे suppose करिए teapot है, यहाँ पर Philips लिखा होता, तो आप Philips को register नहीं करा रहे हो। डिजाइन इज इंपॉर्टेंट। फर्स्ट वन इज कंज्यूमर टू रिकॉग्नाइज एनी प्रोडक्ट। आप अगर आपको मैं थोड़ी देर के लिए एग्जाम्पल लूँ, जैसे कि एक रेनॉल्ड्स का पेन आता था जिसका एक ब्लू कलर का कैप होता था और नीचे व्हाइट कलर की उसकी बॉडी रहती थी, तो आप इजिली रिकॉग्नाइज कर जाओगे अच्छा वो पेन थी। तो ये इफेक्ट डालता है एक डिजाइन, तो कंज्यूमर इजिली रिकॉग्नाइज कर सकता है हाँ ये प्रोडक्ट जो है ये देखे जाएगा उस मार्केट में, तो ये बोल देगा ये रेनॉल्ड्स का प्रोडक्ट है। मेक्स अ लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट ऑन द कंज्यूमर्स माइंड। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने अभी एग्जाम्पल लिया था टाइल्स का, आप किसी घर में जाओगे टाइल्स अच्छी लगती है आप पूरे मार्केट में ढूंढोगे उससे। एड्स वैल्यू टू द प्रोडक्ट, जाहिर सी बात है अगर आपको डिजाइन किसी भी मार्केट में डिमांडिंग है, कोई भी तरह का पैटर्न या फिर साड़ी वगैरह में कोई पैटर्न डिमांडिंग हो जाता है, तो उसके प्राइस भी ज्यादा देना पड़ता है, तो प्राइस भी गेन हो जाते हैं।
और साथ ही साथ में अगर आप डिजाइन को रजिस्टर करा देते तो आपको ये प्रोटेक्ट करेगा इंफ्रिंजमेंट से, किसी भी तरह का मिसहैप से, या फिर कोई आपके टेरिटरी में एंटर कर रहा है तो उस केस में आप उसको अवॉइड कर सकते हो। ऑल्सो डिजाइन रजिस्ट्रेशन प्रिवेंट्स डुप्लीकेशन ऑफ योर प्रोडक्ट, डिजाइन रजिस्ट्रेशन क्रिएट्स यूनिक सेल एंड प्रोटेक्ट लुक एंड फील ऑफ द प्रोडक्ट। सो फाइनल आउटकम इज दिस, आपका हार्ड अर्नड मनी और आपकी जो मेहनत है, अल्टीमेटली आपकी जो मेहनत है वो इस तरीके से रजिस्टर होकर आपके सामने आ जाती है। ये डिजाइन सर्टिफिकेट है, उसके अंदर आपका डिजाइन नंबर भी मेंशन होता है, क्लास नंबर भी, नाम और प्रोडक्ट का डिटेल भी मेंशन होती है। एंड फाइनली एक जैसे आप एक अकेडमिशियन हो, फैकल्टी मेंबर्स और से स्टूडेंट, तो आपके लिए अल्टीमेटली ये एक अकेडमिक पोर्टफोलियो को बढ़ाने वाली चीज हो जाती है। डिजाइन ले लो चाहे पेटेंट को ले लीजिए आप, तो ये अल्टीमेटली ये पब्लिश कहाँ पर होता है, सिमिलर टू पेटेंट्स, ये पेटेंट जर्नल में भी पब्लिश होता है लेकिन लास्ट पोर्शन में, एंड पोर्शन में डिजाइन उसमें जुड़ा रहता है। एंड हियर सपोज इन दिस केस लाइक दिस 24 क्लास इज मेंशन, 24 की सब क्लास 04 मेंशनड है, तो ये 24 जैसे मैंने बताया था मेडिकल एड से रिलेटेड होती है। आप टाइटल पढ़ोगे चेस्ट कंप्रेशन डिवाइस फॉर फर्स्ट एड, तो ये मेडिकल से रिलेटेड क्लास है, सब लोकार्डो क्लासिफिकेशन व्हिच नीड टू बी मेंशनड। सो दैट वाज ऑल फ्रॉम माय एंड रिगार्डिंग डिजाइन। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा इस आईपी के बारे में। नाउ नेक्स्ट आईपी इज कॉपीराइट व्हिच विल बी टेकन अप बाय माय को कलीग मिस्टर देवेश कुमार लोधी। थैंक यू। Thank you, Rahul sir. Thank you, sir. For providing valuable information about the topic design in such a clear and simple manner. Now, I would like to welcome Mr. Devesh Kumar Lodhi, Senior Examiner of Delhi Trademark GI Patent Design Office. He earned his MSc Physics from IIT Delhi, working as a Examiner of Patent and Design, having experience more than 5 years, who will deliver a presentation of topic copyright. Thank you, sir. Please, Devesh sir. Thank you, sir, for the introduction. Good afternoon, everyone. As we have talked about patents and designs, so I'll be talking about the one more intellectual property, which is of very, very, which is of much importance for the academicians like you or students. So आपने जैसे पेटेंट्स के बारे में जाना, पेटेंट्स वाज ऑल अबाउट द टेक्निकल इन्वेंशंस। सो सपोज यू आर वर्किंग इन पर्टिकुलर फील्ड, फॉर एग्जांपल केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, ऑल दोज थिंग्स, द इनोवेशन, ऑल दोज थिंग्स विल बी कवर्ड अंडर द पेटेंट्स। सो दिस पर्टिकुलर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कॉपीराइट्स आर रिलेटेड टू द आर्ट फील्ड। फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर इंटरेस्टेड इन राइटिंग नॉवल्स और मूवीज, मेकिंग मूवीज और making paintings, so these all things will be covered under the copyrights. And this particular IPR is actually automatic. It is automatic right. Copyright is an automatic right. That means if you have created something, agar aapne kuch create kiya hai which comes under the protection of copyright, which is eligible to be registered as a copyright protection, so in that case it is not necessary to apply for a copyright. But in case of any unauthorized copying of your work, suppose if you have made a painting and somebody else is copying that, कोई उसको copy कर लेता है, in that case आपको ये prove करना पड़ेगा court में कि this particular painting belongs to you. Other if you already have the copyright registration, in that case आपके पास एक legal backing हो जाएगी. That means nobody else will be able to use your work without your permission. So copyright is an automatic right, and it contains a bundle of rights which are economic rights and moral rights. I'll be talking about it in the subsequent slides. So copyright is basically given to the original author of the work. If suppose I have done something, I've written something, then it will be provided to me only, and I'll choose the ways in which my work will be available to the public. तो मैंने कोई स्टोरी लिखी, तो इट विल बी माय प्रेरोगेटिव कि वो पर्टिकुलर वर्क किस तरह से पब्लिक में अवेलेबल होगा. वो किसी प्ले की फॉर्म में अवेलेबल हो सकता है, वो किसी मूवी की फॉर्म में अवेलेबल हो सकता है, किसी बुक की फॉर्म में अवेलेबल हो सकता है, एंड मैं उसको डिसाइड कर सकता हूँ. इट विल बी डिपेंड ऑन द इंटरेस्टेड पार्टीज. अगर कोई उस पर मूवी बनाने के लिए इंटरेस्टेड है तो वो मैं अलाउ कर सकता हूँ. एंड सेकेंड थिंग इज यू कैन प्रिवेंट एनी अनऑथराइज यूज ऑफ योर वर्क. So the Section 2Y of the Copyright Act defines the works, and 13 of the Copyright Act 1957
provides the works in which copyright subsists. Now, copyright cannot be provided to an idea. That means, अगर आपके पास कोई अच्छी स्टोरी या फिर कोई पेंटिंग या फिर कोई पोइट्री का आइडिया है कि इफ़ यू हैविंग दैट पर्टिकुलर थिंग इन योर माइंड देन यू विल नॉट बी एबल टू रजिस्टर इट एज ए कॉपीराइट. दैट मीन्स यू मस्ट हैव टू एक्सप्रेस योर आइडिया इन सम फॉर्म विच मस्ट बी टेंजिबल फॉर्म. ओके, सो आपको आइडिया को एक्सप्रेस करना पड़ेगा किसी फॉर्म में. आपको अगर आपने कुछ स्टोरी बन आई आपके दिमाग में देन यू हैव टू मेंशन इट ऑन योर पेपर ऑन ए पेपर एंड यू मस्ट हैव टू प्रोड्यूस इट टू द कॉपीराइट ऑफिस. सो ए मेयर आइडिया कैन नॉट बी प्रोटेक्टेड. नाउ व्हाट इज द क्राइटेरिया फॉर ऑब्टेनिंग ए कॉपीराइट रजिस्ट्रेशन इन इंडिया. फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर हैविंग सम स्किल्स फॉर यू आर डूइंग सम पेंटिंग्स एंड राइटिंग समथिंग सो यू डू वर्क ऑन योर स्किल्स देन यू डू सम मिनिमम अमाउंट ऑफ क्रिएटिविटी. So you will be able to register your work if you fulfilling these three criteria. That means creativity, originality and fixation. Originality means you must be the whole soul creator of that particular work. ऐसा नहीं है कि आपने कहीं से copy कर लिया हो किसी और का काम लेके आप अपने register कराना चाह रहे हो. That you it is not allowed. And fixation means it must be produced produced in a tangible format. Okay, now hum baat karenge ki copyright ke andar kaun kaun se subject matters aate hain. Jaise humne copyright ke bare mein baat ki, definition ke bare mein baat ki, now we'll talk about ki kis kis cheezon ko copyright milta hai. Sabse pehle aata hai literary works. Isme sari tarah ki books aati hain. Aap jo academics mein books padhte hain, novels padhte hain, any kind of literature, wo scientific ho sakta hai, वो किसी भी तरह का लिटरेचर होता है, फिक्शन नॉन फिक्शन सभी तरह का लिटरेचर लिटरेरी वर्क्स में आता है. नाउ नेक्स्ट इज ड्रामेटिक वर्क्स. ड्रामेटिक वर्क्स में जो स्टेज ड्रामाज होते हैं वो सारी चीज़ें इसमें आती हैं. नेक्स्ट इज साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स. साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स में जो हम लोग म्यूजिक सुनते हैं, जो सॉन्ग सुनते हैं, आप किसी भी स्ट्रीमिंग साइट से या फिर कहीं से भी म्यूजिक सुनते होंगे, सो दोज ऑल सॉन्ग्स एंड म्यूजिक ऑडियोज साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स आर एक्चुअली कॉपीराइटेड वर्क. सो ये इस तरह की चीज़ें कॉपीराइट के अंतर्गत आती हैं. नेक्स्ट इज आर्टिस्टिक वर्क्स. आर्टिस्टिक वर्क्स में आपने कोई पेंटिंग बनाई, कोई स्कल्पचर बनाया, तो ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग्स विल कम अंडर द आर्टिस्टिक वर्क. फॉर एग्जाम्पल एम एफ हसन की पेंटिंग्स हो गई, लियोनार्डो द विंची की पेंटिंग्स हो गई. सो ये सारी पेंटिंग्स जो है वो कॉपीराइटेड होती हैं. द नेक्स्ट इज म्यूजिकल वर्क्स. तो हमने बात की साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स के बारे में, जहाँ पे हमने बताया सॉन्ग्स आते हैं, बट म्यूजिकल वर्क्स इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम द साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स. म्यूजिकल वर्क्स इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एनी म्यूजिक इन ए पेपर. तो म्यूजिकल वर्क्स वो होते हैं. नेक्स्ट इज सिनेमाटोग्राफिक फिल्म्स. इसमें मूवीज, टीवी सीरीज, ये सारी चीज़ें आती हैं. तो सब्जेक्ट मैटर ऑफ कॉपीराइट इज वेरी वाइड एंड इट इज रिलेटेड टू द आर्टिस्टिक नेचर ऑफ योर क्रिएटिविटी मोस्टली. सो now as I told you that copyright involves or has the bundle of rights, the economic rights and moral rights. Economic rights wo hote hain jo ki transferable hote hain. In case suppose you have written a novel and some publishing house is interested in that particular novel, then you will be assigning that particular house to print that particular work, your work, on behalf of you. For example, aap log academicians hain to aap बुक लिखते होंगे या फिर कोई पर्टिकुलर आप लैब के मैनुअल लिखते होंगे. इन दैट केस दीज ऑल दोज थिंग्स कैन बी असाइन टू सम अनदर कंपनी और अनदर पर्सन. सो आप यू कैन असाइन ऑल दोज वर्क्स इकोनॉमिक राइट्स फॉर ए सम ऑफ मनी और रॉयल्टीज डिपेंडिंग ऑन योर प्रपोज्ड वर्क और इट्स यूज. द सेकेंड थिंग इज मोरल राइट्स. मोरल राइट्स आर नॉन ट्रांसफरेबल राइट्स. मोरल राइट्स वो होते हैं जो ट्रांसफर नहीं होते. फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव रिटन ए बुक, देन इफ समबडी इज यूजिंग दैट पर्टिकुलर वर्क, अगर कोई उस बुक को यूज कर रहा है या फिर उसको कोई प्रिंट कर रहा है, कैसे भी उसको इन एनी फॉर्म उसको चेंज कर रहा है, उसको ट्रांसलेट कर रहा है, इन दैट केस उनको मेरा नाम उसमें डालना पड़ेगा. दैट मीन्स आई विल बी रिकॉग्नाइज एज ए ऑथर ऑलवेज इफ दैट पर्टिकुलर वर्क इज बींग यूज इन एनी फॉर्म. नाउ द स्कोप ऑफ इकोनॉमिक राइट्स.
सो इकोनॉमिक राइट्स के स्कोप्स होते हैं, रिप्रोडक्शन राइट्स आप ट्रांसफर कर सकते हैं, दैट मींस राइट टू रिप्रोड्यूस वर्क इन एनी मटेरियल फॉर्म, आप किसी पर्टिकुलर कंपनी को डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स दे सकते हैं फॉर योर वर्क, राइट टू क्रिएट एनी डेरिवेटिव वर्क्स फॉर एग्जांपल एडेप्टेशन ट्रांसलेशन, अगर इफ एनीबडी इंटरेस्टेड इन मेकिंग मूवीज ऑन योर नोवेल और स्टोरी देन यू कैन गिव दोज राइट टू दैट पर्टिकुलर कंपनी, एंड साउंड रिकॉर्डिंग वर्क्स आप you can give that right to any third person, and right to communication to public broadcasting rights aap de sakte hain, and last one is right to public performance, if somebody is interesting in making public performance based on your work, then you can provide that particular right to any other company or person. Now as I told you that moral rights are very important for us, for you as academicians and as students, so moral rights contains right against distortion. Suppose you are belonging to the chemistry department, you have written a book on organic chemistry, and if somebody is changing the text of that particular book, then it is not allowed. You can always go against that person, and you can legally challenge them. So that particular change in the text must not hamper your reputation or honor, and that particular distortion must not change the artistic integrity involved in your particular work. Now the next thing is right of recognition. This is very, very important. So if somebody is using your work in any form, they must have to recognize you as a author. So moral rights are very, very important. Now we'll talk about the term of protection in case of books, artistic and musical works. It is a life of author plus 60 years. In case of films, movies, TV series, sound recording, it is 60 years from the date of publications. Broadcasting rights jo hote hain wo 25 years ke liye hote hain. Performance rights 50 years ke liye hote hain. Now how to approach the copyright office? You just have to file a form, which is form 14, and every application can be filed online. ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं सारी एप्लीकेशन, एंड फी भी ऑनलाइन पे कर सकते हैं. सो फॉर ए कॉपीराइट एप्लीकेशन इन केस ऑफ एनी बुक्स, लिटरेरी, ड्रामेटिक, आर्टिस्टिक बुक्स, जो द फीस इज ओनली 500 rupees. इन केस ऑफ आर्टिस्टिक वर्क इज बीइंग यूज्ड बाय एनी इंडस्ट्री, इट विल बी 2000. साउंड रिकॉर्डिंग के लिए 2000 होगा, एंड मूवीज के लिए एंड टीवी सीरीज के लिए इट विल बी 5000. So it was all about copyright from my side. Now the next topic is trademarks. It will be taken up by my senior colleague, Sri Abhishek Pandey sir. Thank you everyone for listening. Thank you, sir. Thank you, Lodi sir. Now I would like to introduce Mr. Abhishek Kumar Pandey, senior examiner of trademark and GI. He earned his LLB from University of Pune and LLM from Kurukshetra University. He is working in intellectual property office since 2013. Now he delivered a presentation on the topic geographical indicator. Please, sir. Very good afternoon, and thank you, Ram Pradhaji. I'll be taking two presentations. One will be with regard to trademarks, and then later on I'll be giving the presentation on the geographical indication. As you all can see, without wasting more time, I'll be directly focusing on the presentation. So you all can see there's a word written in the slide, which is self-explanatory in nature. Like you say, yes, you sir, can yes, see, sir. You can see there's a trade written in the word, which talk about commercialization, indirectly indicating the commercialization of any particular kind of intellectual property rights. So trademark focus on majorly on the commercialization issues and aspects. Now I'll be explaining you the concept of the trademark. What can be a trademark? A trademark may be any word, name, symbol, or device. Whenever I'm saying it's a device, it doesn't mean an electronic device. Device means any combination thereof, maybe
if I'm selecting a trademark, there may be a label with word, or maybe there may be a name with certain symbol. A certain combination is called device. What is the role of trademark? Why there is a requirement of trademark? To answer it, I want to tell you all, it helps in identifying and distinguishing the source of goods or services of one trader from those of others. Chota sa example main dena chahunga. Yadi main kisi ko bolun ki particular market se aap mithai leke aao. अब उस मार्केट में हो सकते हैं कई मिठाई वाले मिठाइयां बेच रहे हैं, तो जब तक मैं एक नाम नहीं बताऊंगा कि इस स्वीट शॉप से या इस ओनर से ये मिठाई लेके आनी है, तब तक आइडेंटिफाई करना सोर्स को बड़ा मुश्किल होता है. तो वो वर्ड जो कि ट्रेडमार्क के फॉर्म में होता है, मेरे सिंबल या डिवाइस, वो हेल्प करता है सोर्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज को आइडेंटिफाई करने में और दूसरों से अलग स्टेब्लिश करने में. अब नाउ वी विल बी सीइंग द फंक्शन एंड इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेडमार्क. इट प्रोवाइड्स एक्सक्लूसिव मोनोपोली ओवर क्लास ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. जब हम ट्रेडमार्क की बातें करते हैं, यदि किसी पर्टिकुलर क्लास के लिए किसी ने ट्रेडमार्क कराया हुआ है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अमूल का एग्जाम्पल मैं इसलिए लिया कि डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए इन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया हुआ पर्टिकुलर क्लास में. अमूल एक वेल मतलब काफी प्रसिद्ध ट्रेडमार्क है जो कि अक्रॉस इंडिया लोग उसको जानते हैं, उसके प्रोडक्ट को यूज भी करते हैं. अमूल अपने आप के लिए डेयरी प्रोडक्ट्स का एक मिरर माना जाता है. यदि हम कहते हैं कि अमूल का मतलब ही डेयरी प्रोडक्ट्स है, तो सर्टेनली यू नो टेक और मे बी यू नो गिवन इलस्ट्रेटिव इन नेचर कि ये एक्सक्लूसिव राइट आपको देता है पर्टिकुलर क्लास और मे बी सर्विसेज के लिए भी. कुछ कुछ जैसे हैं, जैसे दे आर डिफरेंट यू नो फिनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली एजेंसीज हैं, जब वो ट्रेडमार्क लेती हैं तो पर्टिकुलरली यूजर्स के साथ एक तरह का मोनोपोली राइट मिलता है. जैसे रिलायंस का एग्जांपल ले लें, टाटा का ले लें, टाटा का इन केस ऑफ ट्रक्स, रिलायंस का इन केस ऑफ कंज्यूमर सर्विसेज, दे आर गेटिंग यू नो सर्टेन काइंड ऑफ एक्सक्लूसिव मोनोपोली. इट आल्सो अलाउ लाइक ट्रेडमार्क आल्सो अलाउ यू नो बिजनेस एंटिटी टू बिल्ड अ पब्लिक गुडविल एंड अ ब्रांड रेपुटेशन. आप यही सोचिए कि जैसे हमने टाटा की बात की, यदि टाटा ने अपने टी वर्ड या टाटा लिखा होगा, मतलब जो लोगो है या टाटा वर्ड है, यदि वो नहीं होता तो इवन दो उनकी ट्रक्स बहुत अच्छी हैं, उनका ये सर्विसेज बहुत अच्छी हैं, उनको आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल. वो जो टाटा वर्ड जो लिखा होता है या टी का जो लोगो होता है जिससे लोग आइडेंटिफाई करते हैं, जो पब्लिक का जो गुडविल है, जो ट्रस्ट है जो उनकी क्वालिटी को लेके, वो ब्रांड रेपुटेशन में कन्वर्ट होता है जस्ट बिकॉज ऑफ द ट्रेडमार्क. इट आल्सो हेल्प्स इन आइडेंटिफाइंग द सोर्स ओरिजिन ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू व्हाइल यू व्हेन आई वाज डिस्कसिंग अबाउट द डेफिनेशन. It also assured customer about the quality of goods and services. Of course, whenever we talk about Reliance, Tata, or there's like, you know, Coca-Cola or something, the moment I you know, talk about Coca-Cola, Pepsi, people are assured about the quality of the products. They know the beverages under the bottle are having good quality of it. So the trademarks helps the people to understand the benefits like quality aspects which are you know associated with the goods and services. Now we'll see what are the subject matter of trademarks. Kya kya trademark ho sakta hai? Trademark
एक सर्विस मार्क भी हो सकता है, ट्रेड नेम्स भी हो सकते हैं, कलेक्टिव मार्क्स लाइक चार्टर्ड अकाउंटेंट्स फॉर एग्जांपल, सीए जो है कलेक्टिव ट्रेडमार्क का मतलब कलेक्टिव मार्क है जो कि ट्रेडमार्क के अंदर रजिस्टर्ड किया गया हुआ है। सर्टिफिकेशन मार्क्स भी रजिस्टर्ड होते हैं। सर्टिफिकेशन मार्क्स किसी भी प्रोडक्ट और सर्विसेज को सर्टिफाई करने के लिए बने होते हैं। फॉर एग्जांपल आप इस स्लाइड में देख सकते हैं BIS का एग्जांपल दिया, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। ये मार्क सर्टिफाई करने के लिए दिए जाते हैं प्रोडक्ट और सर्विसेज को, ये भी ट्रेडमार्क कराए जा सकते हैं। ऑल मार्क है, सिल्क मार्क है, इस तरह के मार्क्स जो सर्टिफाई करने के लिए होते हैं किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज को, ऐसे मार्क का भी ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन होता है। ट्रेडमार्क टैगलाइन एंड स्लोगन के लिए भी दिया जाता है, आप स्लाइड में देख सकते हैं ये दिल मांगे मोर, ये टैगलाइन है जिसको जैसे ही आप बोलेंगे तो लोग आइडेंटिफाई कर पाते हैं इजीली कि ये पेप्सी कंपनी का है। इनिशियली पेप्सी कंपनी ने ट्रेडमार्क में पेप्सी कंपनी का लोगो और पेप्सी का वर्ड रजिस्ट्रेशन कराया था। लेटर ऑन उन्होंने लेबल का रजिस्ट्रेशन कराया, फिर उन्होंने एक टैगलाइन लॉन्च किया। इस टैगलाइन को उन्होंने थ्रू यूजर्स ये रियलाइज किया कि पब्लिक को इसको आइडेंटिफाई करना इस टैगलाइन से बड़ा इजी। पब्लिक जहां पे भी ये टैगलाइन देखती है वो आइडेंटिफाई करती है कि ये प्रोडक्ट पेप्सी के। तो ऐसे टैगलाइन जो कंज्यूमर को हेल्प प्रोवाइड करते हैं प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए, उनको ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन दिया जा सकता है। फिर है आप शेप देख सकते हैं, आप स्लाइड में कोका कोला की बॉटल देख रहे हैं। इनिशियली कोका कोला कंपनी, मैं एग्जांपल इसलिए कोका कोला के दे रहा हूँ ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि शेप्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, शेप्स को कैसे ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन और पब्लिक कैसे आइडेंटिफाई कर पाते हैं। इनिशियली कोका कोला कंपनी ने ट्रेडमार्क फाइल किया था लेबल ऑफ कोका कोला एंड लेटर ऑन द वर्ड ऑल्सो। कोका कोला कंपनी ने ये रियलाइज किया कि पब्लिक बिना कोका कोला लेबल के भी उनकी कोका कोला बॉटल को आइडेंटिफाई कर पाते हैं फ्रॉम अदर डिफरेंट बेवरेजेस फ्रॉम द सेम सोर्स। उन्होंने शेप को फिर एज अ ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन के लिए फाइल किया। लाइकवाइज देयर इज ओल्ड मॉम वाटर एंड ड्रिंक्स एंड बेवरेजेस, देयर इज सॉरी वाइन एंड स्पिरिट्स कैटेगरी, द डिफरेंट काइंड्स ऑफ बॉटल विच हैव बीन फाइल्ड फॉर ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन। द लास्ट कैटेगरी इज द साउंड मार्क। आपने याहू का, इंटेल इनसाइट का, जब स्टार्टिंग में जैसे आपने जिंगल्स सुने होंगे, वो जिंगल्स जैसे ही बजते हैं कानों में लगते हैं हम इजीली आइडेंटिफाई करते हैं कि अच्छा अच्छा ये याहू का है या इंटेल इनसाइट का ये एडवर्टीजमेंट आने वाला है। तो उनसे भी हम प्रोडक्ट और उनके सर्विसेज को आइडेंटिफाई कर पाते हैं। तो ऐसे मार्क्स को भी ट्रेडमार्क के अंदर प्रोटेक्शन दिया जाता है। तो ट्रेडमार्क कैन बी गिवन प्रोटेक्शन फॉर ऑल द प्रोडक्ट्स विच कैन बी ग्राफिकली रिप्रेजेंटेड। अब साउंड मार्क, स्मेल मार्क, इनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए इंडिया में मे बी इसका प्रोविजन हमारे ट्रेडमार्क एक्ट में नहीं दिया हुआ है अभी फिलहाल, इसीलिए हम ऐसे ट्रेडमार्क से रजिस्ट्रेशन नहीं करते। नाउ वी विल सी व्हाट कैन बी अ गुड ट्रेडमार्क। तो हम देखेंगे इसको डिसाइड के लिए दो पैरामीटर्स, ट्रेडमार्क मस्ट बी डिस्टिंक्टिव इनस एंड Not deceptively similar. अब यदि इसको मैं और तरीके बेटर तरीके से एक्सप्लेन करूं, जब distinctiveness हम डिसाइड कर रहे हैं तो वो दो तरीके से हो सकते हैं, इधर inherent और acquired. अब inherent distinctiveness क्या हो सकती है, कुछ ट्रेडमार्क सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होते हैं, डिस्क्रिप्टिव भी देखते हैं। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूंगा नियर, नियर वर्ड
पर्यायवाची है पानी के लिए, तो डिस्क्रिप्टिव यहां पानी, लेकिन यदि वो ट्रेडमार्क नीर वर्ड को हम यदि कपड़ों के लिए जूतों के लिए यूज करें तो वो डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है सब्जेक्ट मैटर से, वैसे ट्रेडमार्क डिस्क्रिप्टिव है इनहेरेंटली वो दिए जा सकते हैं। फिर एग्जांपल है क्वाड डिस्टिंक्टिवनेस। अब क्वाड डिस्टिंक्टिवनेस में क्या होता है कि कोई ट्रेडमार्क बाय द यूजर्स बिकम सो ऑब्वियस कि जो कंज्यूमर है इजीली उसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि डिस्टिंक्टिव है। फॉर एग्जांपल बीकानेर स्वीट्स, अग्रवाल स्वीट्स, हल्दीराम, दे हैव बिकम डिस्टिंक्टिव जस्ट बिकॉज ऑफ एक्वायर्ड यूजर्स। अब आता है कि एक अच्छा ट्रेडमार्क डिस्टर्बटिवली सिमिलर नहीं होना चाहिए, एंड आई एम सेइंग डिस्टर्बटिवली सिमिलर नहीं होना चाहिए तो वो ऑनेस्टली अडॉप्टेड होना चाहिए या तो कॉइंड होना चाहिए। अब ऑनेस्टली अडॉप्शन कैसे हम मानेंगे कि ऑनेस्टली अडॉप्टेड है कॉइंड है, तो इसके लिए एक पैरामीटर होता है कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मार्क सिमिलर हो। अब ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ट्रेडमार्क के मार्क्स क्या होते हैं, वो मार्क्स जो ट्रेडमार्क रजिस्ट्री के थ्रू रजिस्टर्ड हैं या यूजेस में, तो उनसे सिमिलर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक ट्रेडमार्क है मान लीजिए बीकानेर स्वीट्स, तो किसी ने न्यू बीकानेर स्वीट्स कर दिया, इसमें थोड़ा सा सफिक्स एंड प्रीफिक्स ऐड करके आप ये नहीं क्लेम कर सकते कि आपने ट्रेडमार्क कॉइन किया है या ये ऑनेस्ट अडॉप्शन है। न्यू वर्ड ऐड करना, सम कुछ और भी प्रीफिक्स को ऐड करना या सफिक्स को ऐड करना, इसको कॉइन टर्म नहीं माना जाएगा, इसको ऑनेस्ट अडॉप्शन, इसको माना जाता है कि यू आर ट्राइंग टू इनकैश द रेपुटेशन ऑफ एग्जिस्टिंग ट्रेडमार्क। So it is advisable to have a search conducted and evaluated before filing or selecting a trademark. ये क्यों जरूरी है? ये unnecessary litigation को avoid कर। यदि आप already existing trademark में कुछ suffix and prefix add करके यदि trademark registry में trademark file करेंगे या use करेंगे, तो of course जो existing registered और जो use में trademark owner होंगे definitely आपके against action लेंगे। Maybe they will file a litigation. So it's better, it is advisable to have a proper search conducted and evaluated. इसके लिए आप IP India website पे जाकर trademark category के अंदर public search में trademark को search कर सकते हैं कि already existing or registered trademark exist करता है कि नहीं करता है. So this is all about good trademark. Now, how to indicate your trademark? कैसे ट्रेडमार्क को इंडिकेट किया जाता है? यदि ट्रेडमार्क अनरजिस्टर्ड है, एप्लीकेशन पेंडिंग है गवर्नमेंट ऑफिस में, तो आप अपने ट्रेडमार्क के ऊपर टीम लिख सकते हैं अपने मार्क के साथ। आर विद द सर्कल जो आप राइट साइड स्लाइड में है, इसका यूज तभी कर सकते हैं जब मार्क रजिस्टर्ड है। आपका मार्क रजिस्टर्ड है तो आप यूज कर सकते हैं। यदि आपका मार्क रजिस्टर्ड नहीं है और आपने आर विद द सर्कल यूज कर रहे हैं तो आप पेनल्टी के लिए लायबल हैं अंडर ट्रेडमार्क। नाउ वी विल सी हाउ टू प्रोटेक्ट योर ट्रेडमार्क। मैं आप सब लोग बताना चाहूंगा, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन इज ऑप्शनल थिंग, इट्स नॉट मैंडेटरी, ये मैंडेटरी नहीं है। हाउएवर देयर आर सर्टेन एडवांटेजेस ऑफ रजिस्ट्रेशन। यदि कोई ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन कराता है तो कोई जो भी कोई उसके रजिस्ट्रेशन के बाद सिमिलर ट्रेडमार्क रजिस्टर करवाने जाएगा तो वो उस ट्रेडमार्क को अपोज कर सकता है। यदि कोई ट्रेडमार्क सिमिलर ट्रेडमार्क यूज करके उसके राइट्स को हैम्पर कर रहा है तो इंफ्रिंजमेंट सूट फाइल कर सकता है। इवन हो सकता है कि किसी ने ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करा लिया लेकिन उसको कोई एक अनरजिस्टर्ड ट्रेडमार्क ओनर पासिंग ऑफ के केस में
ड्रैग करता है कोर्ट में, तो रजिस्टर्ड ओनर के पास एक पीस ऑफ एविडेंस के रूप में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, जिसको यूज करके वो अपने राइट को एस्टैब्लिश करने में हेल्प ले सकता है, उसके पास अपर हैंड रहेगा जिसके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। रजिस्ट्रेशन इज अवेलेबल एट नेशनल, रीजनल, इंटरनेशनल लेवल। मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि जितने भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं वो टेरिटोरियल नेचर होते हैं, ठीक है, उनको उनका जो प्रदान किया जाता है प्रोटेक्शन वो ऑल ओवर इंडिया होता है नेशनल लेवल पे। कोई चाहे तो ट्रेडमार्क का रिस्ट्रिक्शन भी करवा सकता है। जब हम रीजनल लेवल की बात करेंगे तो दो चीजें इन्वॉल्व होती हैं, एक तो आप किसी प्रदेश तक क्षेत्र तक उसको टेरिटरी कन्फाइन भी करा सकते हैं। मान लीजिए कोई बिजनेस इंसान किसी पर्टिकुलर ट्रेडमार्क से सिर्फ ट्रेडमार्क से केरल में ही कर रहा है, वो बिजनेस शायद किसी और टेरिटरी में नहीं कर रहा है, मे बी किसी और प्रदेश में नहीं कर रहा है, वो चाहे तो रजिस्ट्रेशन के टाइम अपने ज्यूरिडिक्शन को कन्फाइन भी करवा सकता है। दूसरा एक्सपोर्ट रीजनल का होता है कि आपने यूरोपियन यूनियन, अफ्रीकन यूनियन का नाम सुना होगा। फॉर एग्जाम्पल यू नो यूरोपियन यूनियन का जो ऑफिस है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑफिस का, वो स्पेन अलिकेंटे में। तो यदि कोई एप्लीकेंट किसी पर्टिकुलर रीजन में ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है, जैसे यूरोपियन यूनियन में कराना चाहता है, तो वो ट्रेडमार्क EU IPO के ऑफिस में फाइल करेगा, एंड अपॉन यू नो एग्जामिनेशन इफ इट इज रजिस्टर्ड तो उसका प्रोटेक्शन पूरे इंटायर यूरोपियन यूनियन के लिए उसको मिलेगा। उसके अंदर यूरोपियन यूनियन के अंदर जितनी भी कंट्रीज होंगे उसमें उसको प्रोटेक्शन मिलेगा। तो रीजनल का एक ये दूसरा पहलू। अब इंटरनेशनल लेवल रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे, सो इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन भी आपको दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि आप किसी भी पर्टिकुलर कंट्री को आइडेंटिफाई करते हैं, उस कंट्री में आप उस कंट्री के IP ऑफिस में फाइल करेंगे अकॉर्डिंग टू द लॉज, द IP लॉज लाइक ट्रेडमार्क लॉ विच इज अवेलेबल इन दैट पर्टिकुलर कंट्री, वो उनके डोमेस्टिक लॉज के अकॉर्डिंग एग्जामिन्ड होगा एंड अकॉर्डिंगली आपको प्रोटेक्शन मिलेगा। दूसरा इंटरनेशनल तरीका है फाइलिंग का थ्रू मैड्रिड प्रोटोकॉल विच इज गवर्न्ड बाय वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑफिस। WIPO के थ्रू यदि आप फाइल करते हैं तो एक सबसे बड़ा फायदा यह है, एक ही लैंग्वेज में, एक ही मोड ऑफ पेमेंट में ढेर सारे कंट्रीज में एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। तो आपको यदि मान लीजिए जापान में एप्लीकेशन फाइल कर रहे हैं, तो आपको यदि मैड्रिड प्रोटोकॉल के थ्रू फाइल कर रहे हैं तो आप इंग्लिश में फाइल कर सकते हैं एप्लीकेशन विदाउट ट्रांसलेटिंग द एप्लीकेशन इन जापानीज, और या चाइना में चाइनीज, और कोरिया में कोरियन लैंग्वेज में करने के बजाय, तो ट्रांसलेशन कॉस्ट बचाता है। और कन्वर्जन ऑफ मनी, जैसे आप फी पे कर रहे हैं, यदि आप जापानीज येन में पैसे पे कर रहे हैं, आप इंडियन हैं इंडियन रुपी के थ्रू, तो जो कन्वर्जन रेट्स होता है वो भी बचाता है। आप सिंगल एक बस एक सिंगल करेंसी जो स्विस फ्रैंक है उसके थ्रू पे करते हैं मल्टीपल ऑफ कंट्रीज में। तो इट इज एडवाइजेबल इफ समबडी वांट टू सीक अ प्रोटेक्शन नंबर यू नो न्यूमरस ऑफ कंट्रीज दे कैन गो थ्रू मैड्रिड प्रोटोकॉल। इनिशियली जो ट्रेडमार्क एप्लीकेशन होता है TMA एप्लीकेशन, उसमें आपको कुछ थोड़े बहुत डिटेल्स देने होते हैं, जैसे कि प्रोप्राइटर डिटेल्स, उनका एड्रेस, ट्रेडमार्क का इमेज, मे बी वो डिस्क्रिप्शन जिसे हम कहते हैं, जिसमें आपको बताना हो लोगो है, डिवाइस है, क्या है, कलर कॉम्बिनेशन यदि आप यूज करते हैं तो वो आपको एक्सप्लेन करना होगा, क्लास आपको मेंशन करनी होगी, एंड फीस आपको लेना है। जब आप डिस्क्रिप्शन दे रहे होते हैं, यदि आप ट्रेडमार्क ओनर इंडिविजुअल हैं, स्टार्टअप है, MSME है, तो आपको 5000 INR पे करना होता है, एंड देयर इज अ 10% रिबेट फॉर ऑनलाइन फाइलिंग। यदि आप
तीन कैटेगरीज में फॉल नहीं करते हैं. तो फॉर अदर्स देयर इज अ फीस फॉर 10,000 रुपीज एंड फॉर ऑनलाइन देयर इज 10% रिबेट. द मोमेंट यू फाइल योर ट्रेडमार्क एप्लीकेशन इन द ट्रेडमार्क रजिस्ट्री इट इज बीन एग्जामिन्ड बाय द एग्जामिनर. And if there is no office objection, it will be moved to publication department and it will be published. If there is an office objection, same will be communicated to the proprietor and the proprietor has to reply within 1 month of given time. If the proprietor fails to do so within the given time, the application will get abandoned. Once the proprietor has submitted the reply within the month of time, जो ऑफिशियल होंगे जो एग्जामिनर होंगे उसको इवेल्युएट करेंगे उनके रिप्लाई को और यदि सेटिस्फैक्ट्री होगा तो पब्लिकेशन डिपार्टमेंट में मूव कर देंगे और पब्लिश हो जाएगा माल. अदरवाइज उसको एक और अपॉर्चुनिटी पब्लिक हियरिंग की देंगे जो उसे अटेंड करनी होगी बिफोर हियरिंग ऑफिसर अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ. यदि हियरिंग ऑफिसर प्रोप्राइटर के रिप्लाई से सेटिस्फाइड हो जाता है तो एप्लीकेशन पब्लिकेशन डिपार्टमेंट में मूव कर जाएगी, अदरवाइज रिफ्यूज हो जाती है. जब भी एप्लीकेशन पब्लिक में पब्लिश्ड हो जाती है पब्लिकेशन डिपार्टमेंट के थ्रू, 4 months के लिए ओपन होती है. थर्ड पार्टी मीन्स फ्रॉम इवन पब्लिक देयर्स टू पार्टीज. One party is the office, one party is the proprietor. Office has already taken action, so our role is finished now. Now the application is open for public, the third party. They can take any objection against the trademark by citing this trademark is hampering my reputation, trying to infringe my right, and they can oppose the same application. This is possible within the 4 months of time. When the 4 month of time is finished, same application is registered. Initially, registration is given for 10 years and it can be further renewed indefinitely, like every 10 year. आप जब भी चाहें हर 10 साल पे आगे renew करवा सकते हैं और ये तब तक चलता है जब तक आप चाहें. In case of non-use, यदि आपने trademark after registration 5 साल use नहीं किया या नॉन रिन्यूअल 10 साल का आपने रिन्यू नहीं कराया तो ऐसे केस में राइट्स आर लॉस्ट. द एग्जिस्टिंग ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन इज गवर्न्ड बाय द ट्रेडमार्क एक्ट 1999 एंड द ट्रेडमार्क रूल्स 2017. यदि किसी और को कुछ और भी इंफॉर्मेशन लाइक फॉर्म फीस फाइलिंग ऑफिस प्रोसेसिंग स्ट्रक्चर मैनुअल इनके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, मैं आपको सजेस्ट करूंगा ipindia.gov.in पे आप विजिट करें. विजिट करने के बाद आप ट्रेडमार्क के स्लॉट में जाके विजिट करके सारी गैदर कर सकते. सो दिस इज ऑल अबाउट ट्रेडमार्क. नाउ वी विल बी गोइंग टू सी अनदर काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट व्हिच इज कॉल्ड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन. जस्ट अ सेकंड. Just a second, slide is getting updated. अभी तक जितने भी आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में सुना समझा देखा, इन सब से ये पर्टिकुलर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स बहुत ही भिन्न है. इट्स टोटली डिफरेंट. अब ये क्यों है ये आगे ये स्लाइड में मैं एक्सप्लेन करूंगा. ये आपको मैं ये भी बताना चाहूंगा कि गवर्नमेंट ने इंपॉर्टेंस को समझते हुए 2019 में एक टैगलाइन इन लोगो लॉन्च किया सिर्फ इसी पर्टिकुलर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स. तो इससे तो इतना तो बहुत ही क्लियर हो गया होगा कि अनलाइक अदर्स इसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है आज के समय में. दैट्स व्हाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज गिवन ओनली टैगलाइन एंड लोगो टू दिस काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी.
आप ये देख सकते हैं टाइमलाइन जो है वो ये कहता है अतुल्य भारत ही अमूल्य निधि इनवैल्यूएबल ट्रेजर्स ऑफ इनक्रेडिबल इंडिया। तो इससे हमें ये क्लियर हो जाता है कि हम यहाँ अमूल्य निधि इनवैल्यूएबल ट्रेजर्स की बात करने वाले हैं। अब हम देखेंगे कि ये इनवैल्यूएबल ट्रेजर्स क्या क्या है। You all can see there are different kinds of logo: Darjeeling Tea, Makrana Marwa, Bobli, Meena Bastar, Dokra, and Nilgiri Tea, Nagpur Oranges, Chira Kasa Rice, Madurai Malli, Narayan Pet Handloom Sarees, Banarsi Sari, Bangalore Rasogulla, Nasik Grapes, Bastar Dokra, Wali Painting. There are enough of examples. जब भी मैं इन एग्जांपल्स का नाम ले रहा हूँ तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में कुछ तो क्लिक कर रहा होगा यार ये चीजें हमने तो कहीं ना कहीं अपने जीवन में यूज की हैं या हम अपनी दैनिक दिनचर्या में इसका प्रयोग करते हैं, हमने इनके नाम सुने हैं, हम इन प्रदेश के नाम सुने हैं जहां से ये बहुत फेमस है। तो जब जीआई का जो हम डेफिनेशन हम जब पढ़ेंगे तो ये कहता है कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इज अ इंडिकेशन that identifies a product have a specific geographical origin and possesses quality or reputation that are due to that origin. हम Darjeeling Tea का example लेते हुए मैं आपको explain करूँगा। GI is indication which identifies a goods. So Darjeeling Tea की case में goods जो है चाय as originating from a specific geography. यहाँ specific geography आप देखेंगे Darjeeling के क्षेत्र की बात की जा रही है, Darjeeling प्रदेश की बात की जा रही है। And possesses a quality or reputation that are essentially attributable to that geographical origin. तो जब हम qualities की बात करते हैं तो जो चाय में जो smell, aroma, taste की बात करते हैं वो ये particular geographical origin से जुड़ी है। यदि हम चाय की जो खेती है जो दार्जिलिंग में हो रही है उसको हम कोशिश करें राजस्थान में, दिल्ली में, पंजाब करने की, तो ये जो क्वालिटीज हैं जो जॉग्राफिकल ओरिजिन से जुड़ी हैं, प्रदेश से जुड़ी हुई हैं दार्जिलिंग से, ड्यू टू क्लाइमेटिक कंडीशन, सॉइल कंडीशन एंड अदर सर्टेन एक्सटर्नल फैक्टर्स, शायद वो क्वालिटी नहीं मिलेंगी। जो हम प्राउडली चाय पीते सुबह कहते हैं ये दार्जिलिंग ची है, शायद हम वो प्राउडली नहीं कह पाएंगे। तो जोग्राफिकल इंडिकेशन जो डेफिनेशन है ये एक तरह का इंडिकेशन होता है जो इंडिकेट करता है पर्टिकुलरली जो गुड्स है कि एक पर्टिकुलर ओरिजिन से बिलोंग करती है स्पेसिफिक ज्योग्राफी एंड उसकी क्वालिटी। या ग्रेप्स का सीजन है, ग्रेप्स के एग्जांपल है, तो जैसे मैं ग्रेप्स की बात करता हूँ तो दिमाग में सबसे पहले नासिक के ग्रेप्स क्लिक करते हैं क्योंकि वो क्वालिटी उनकी बेस्ट, उनकी जो क्वालिटीज होती हैं वो डिफरेंट होती हैं फ्रॉम अदर ग्रेप्स, स्पेसिफिक क्वालिटी होती है। बनाना है जलगांव का वो डिफरेंट होता है। कपड़ों की बात करें जो मशीन में साड़ियाँ हैं उसको यदि कंपेयर करें बनारसी साड़ी, सलीम सिल्क, कांचीपुरम साड़ी, कहीं ना कहीं जो क्वालिटीज हैं चाहे किसी भी एक्सटर्नल फैक्टर्स, चाहे वो आपके ट्रेडिशनल नॉलेज है जो उस पर्टिकुलर वीविंग पैटर्न में प्रोटेक्टेड है, वो वहीं के लोग जो वीवर्स हैं चाहे बनारस हो कांचीपुरम, उन्हीं के पास है, उन्हीं लोगों के पास ये आर्ट फॉर्म है जिसकी वजह से वो प्रदेश फेमस हो जाता है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके। मैंने आप सब लोगों को कहा था कि ये बाकी के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से डिफरेंट है, भिन्न है, वो एक तो मैंने आपको इम्पोर्टेंस बताया इसकी वजह से है। दूसरा ये एक इकलौता इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, राइट्स है, जो पर्टिकुलरली एक एसोसिएशन, एक कम्युनिटी को दिया जाता है। इसको ओन करने वाले एसोसिएशन ऑफ प्रोड्यूसर्स हो सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन हो सकती हैं, एंड अथॉरिटी एस्टेब्लिश बाय अंडर नी लॉ। जब मैं बाय और अंडर इन लॉ कहते हैं तो जितने भी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स हैं एंड लाइक डी सी हैंडीक्राफ्ट, डी सी हैंडलूम या
आपको अपेडा है या हॉर्टिकल्चर बोर्ड्स है, तो ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे प्रोडक्ट, किसी भी यू नो प्रोडक्ट जो कम्युनिटी पर्टिकुलर कम्युनिटी से आ रहा है, इसको ओन कर सकते हैं। ऑल्सो मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, जो आर्टिकल 12 के अंदर स्टेट की कैटेगरी में जितने भी ऑर्गेनाइजेशन क्वालिफाई करते हैं, दे ऑल कैन बी द ओनर ऑफ दिस पर्टिकुलर काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। अब जीआई कितने कैटेगरी में डिवाइडेड है, किन किन कैटेगरी में हम रजिस्टर करते हैं, मैं वो बताना चाहूंगा। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन आपको एग्रीकल्चर गुड्स, नेचुरल गुड्स, मैन्युफैक्चर गुड्स, इंडस्ट्री गुड्स एंड हैंडीक्राफ्ट गुड्स एंड फूड कैटेगरी में दिया जा सकता है। जब हम एग्रीकल्चर गुड्स की बात करते हैं तो एग्रीकल्चर के केस में फ्रूट्स, स्पाइसेस, पल्स, सीरियल्स, ये सारे जितने भी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं वो एग्रीकल्चर गुड्स कैटेगरी में रजिस्टर किए जाते हैं। फॉर इंस्टेंस, फॉर एग्जाम्पल, दार्जिलिंग टी, आप मगही पान देख सकते हैं, पोमेलो देख सकते हैं, स्लाइड में मैंगो देख सकते हैं, कोल ऑरेंज है, लीची है, सैफ्रॉन है, तो आप देख रहे हैं कि जो मसाले हैं या जो फ्रूट्स हैं या आप बासमती है या टी है, ये जितने भी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं इनको एग्रीकल्चर गुड्स कैटेगरी में रजिस्टर किया जाता है। नेचुरल गुड्स कैटेगरी में वो प्रोडक्ट्स हैं जो नेचर से जैसे कि निकलते, जैसे मार्बल, स्टोन्स, लाइमस्टोन्स, इस तरह के जितने भी प्रोडक्ट हैं उनको हम नेचुरल कैटेगरी में रजिस्टर करते हैं। जो अभी आप ताजमहल के पिक्चर में देख सकते हैं इमेज में कि मकराना मार्बल से बना हुआ ताजमहल, सो इस तरह के जो मार्बल्स हैं, स्टोन हैं, ग्रेनाइट्स हैं, लाइमस्टोन्स हैं, ऐसे जो प्रोडक्ट्स हैं उनको नेचुरल गुड्स कैटेगरी में हम रजिस्टर करते हैं। फिर मैन्युफैक्चर गुड्स कैटेगरी के बारे में एग्जांपल मैं देना चाहूँगा, ऐसे प्रोडक्ट जैसे नासिक वाइन, नासिक वाइन जो है नासिक ग्रेप से बना होता है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग नासिक ग्रेप से होती है, या फेनी, फेनी एक तरह की स्पिरिट है जो आपको गोवा से, गोवा के में मिलती है, वो काजू से मैन्युफैक्चर्ड होती है। तो ऐसे प्रोडक्ट कैटेगरी के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर गुड्स कैटेगरी के अंदर रजिस्टर करते हैं। इंडस्ट्री गुड्स का एक एग्जांपल मैं देना चाहूंगा, कोयम्बटूर वेट ग्राइंडर। कोयम्बटूर वेट ग्राइंडर की यूटिलिटी है कि उसकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेबिलिटी होती है, एप्लीकेबिलिटी है, दैट्स वाई हम इसको जो भी प्रोडक्ट जिसकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेबिलिटी होती है हम उसको इंडस्ट्रियल गुड्स कैटेगरी के अंदर रजिस्टर करते हैं। फिर है हैंडीक्राफ्ट गुड्स, मैं आपको एग्जाम्पल दिखाना चाहूंगा, जितने भी प्रोडक्ट जो हैंडमेड है, चाहे वो टेक्सटाइल प्रोडक्ट में कांचीवरम सिल्क है, चाहे आपको कठपुतलीज ऑफ राजस्थान, बाघ प्रिंट्स, बंगाल पत्तचित्र, वाली पेंटिंग, बिदरी वेयर, चरियाल पेंटिंग्स, बनारसी साड़ी, बस्तर डोकरा, इनफ एग्जांपल, जितने भी आपको हैंडमेड प्रोडक्ट्स हैं उनको हम हैंडीक्राफ्ट गुड्स कैटेगरी में रजिस्टर करें। लास्ट कैटेगरी है फूड स्टफ की, फूड स्टफ में बंगला रसगुल्ला, बीकानेरी भुजिया, धारवाड़ पेड़ा, रतलामी से, ऐसे प्रोडक्ट्स जो खाने में काम आते हैं उन हम उनको रजिस्टर करते हैं। अब तो मैंने बता दिया आप लोगों का कि किस किस कैटेगरी में प्रोटेक्शन दिया जाता है। अब मैं बताना चाहूंगा कि जीआई का सिग्निफिकेंस क्या है। जीआई हेल्प अ कम्युनिटी ऑफ प्रोड्यूसर टू डिफरेंशिएट देयर प्रोडक्ट फ्रॉम अदर फेक प्रोडक्ट्स। यदि किसी प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया जाता है तो जो भी उसके प्रोड्यूसर्स होते हैं उस कम्युनिटी के, लेकिन एक एग्जांपल ले लें नागपुर ऑरेंज का, तो उनको हेल्प करें कि उनके जो जेन्युइन प्रोडक्ट जो उनके क्षेत्र से आ रहे हैं उनको बाकी के क्षेत्र से आते हुए ऑरेंजेस से डिफरेंशिएट करने में। वो कैसे होता है, दे आर द प्रोड्यूसर, दे नो द यूनिकनेस एंड द क्वालिटीज दैट आर इंटैक्ट इन दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। लाइक मैं आपको एक एग्जांपल लूंगा ऑरेंज के केस में, उसकी स्किन पे डिफरेंट शाइनिंग होती है, लश होता है, स्किन थिन होती है बाकी के ऑरेंजेस की स्किन की यदि कंपेयर करें, बीज कम होते हैं, टेस्ट डिफरेंट होता है, थोड़ा साइट्रस नेचर होता है। ये सारे इंफॉर्मेशन उन्हीं लोगों के पास है जो
उस पर्टिकुलर कंपनी के प्रोड्यूसर्स। जैसे भी कोई भी प्रोडक्ट नागपुर ऑरेंज के नाम से यदि बेचा जा रहा होगा, वो प्रोड्यूसर्स इजिली उन क्वालिटीज को देखते हुए आइडेंटिफाई कर पाए, नहीं ये क्वालिटीज इसमें नहीं है, तो ये इस क्षेत्र से नहीं आए हुए और ये जेन्युइन नहीं, तो ये कमिटी ऑफ प्रोड्यूसर्स को हेल्प करते डिफरेंशिएट करने। दूसरा पॉइंट आप देखेंगे, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्रमोट्स एंड प्रोटेक्ट ट्रेडिशनल नॉलेज एंड ट्रेडिशनल कल्चरल एक्सप्रेशन। आपको मैंने बहुत से एग्जाम्पल्स दिखाए, जैसे हैंडीक्राफ्ट्स की कैटेगरी में आप देखेंगे चेरियाल पेंटिंग है, वॉली पेंटिंग है, बंगाल पत्थरचित्र है, मधुबनी पेंटिंग है, या और हैंडीक्राफ्ट जैसे कठपुतलीज हैं, बाघ प्रिंट है, बदीवेर है, बस्तर डोकरा है, ब्लू पॉटरी ऑफ जयपुर है। तो आपने देखा होगा कहीं ना कहीं ट्रेडिशनल कल्चर एंड एक्सप्रेशन, ट्रेडिशनल नॉलेज को प्रोटेक्ट किया जाता है। इंडिया में बहुत से ट्रेडिशनल नॉलेज एंड ट्रेडिशनल कल्चरल एक्सप्रेशन एग्जिस्ट करते हैं, बहुत से लुप्त होते जा रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू GI टैग इनको प्रोटेक्ट करती है, इनके मिसयूज को रोकती है और इनको प्रमोट करती है। प्रमोशन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टाइम टू टाइम जो भी इनके यूनिकनेस हैं उनको हाईलाइट करते हुए प्रमोशनल एजेंसीज के थ्रू लाइक अपेडा, ट्राइफेड और मे बी डिफरेंट गवर्नमेंट बॉडीज इनको प्रमोट करती है, समटाइम्स थ्रू सोशल मीडिया और समटाइम्स थ्रू एग्जीबिशन, फिजिकल एग्जीबिशंस। दोज एग्जीबिशन मे बी यू नो इंटरनेशनल लेवल और मे बी नेशनल लेवल। फॉर एग्जाम्पल मधुबनी पेंटिंग की मैं बात करूँगा, रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ बिहार ने मधुबनी रीजन से जहाँ से मधुबनी पेंटिंग आती है, इंटायर विद द हेल्प ऑफ यू नो इंडियन रेलवे, इंटायर मधुबनी मिशन को मधुबनी पेंटिंग से कवर कर दिया, जिसको देख के काफी लोगों में उत्सुकता बस क्रिएट हुआ। यही नहीं, वहां से जितनी भी ट्रेनें ओरिजिनेट होती थी, चाहे राजधानी हो, जो भी ट्रेनें जाती थी, उन सब में ट्रेडिशनल कल्चर एक्सप्रेशन जो मधुबनी आर्ट फॉर्म में प्रेजेंट है उसको प्रमोट करने के लिए उन पेंटिंग्स को उनके बाहर की बोगी के कवर किया गया, जिससे वो ट्रेनें जहां से भी गुजरी लोगों को उस आर्ट फॉर्म में इंटरेस्ट क्रिएट हुआ। ये तो एक तरीका था। दूसरा, उन्होंने बिहार गवर्नमेंट ने दिल्ली मेट्रो के साथ मिलकर दिल्ली मेट्रो के कोचेस को भी मधुबनी पेंटिंग से कवर किया। आप लाइकवाइज उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट, हर एक गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या यू नो बॉडीज जो ओनर हैं इन पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स की, उसको टाइम टू टाइम पे प्रमोट करती हैं इन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो काउंटर फीट्स हैं उनके लिए फाइट भी करती हैं। थर्ड पॉइंट है, इट प्रमोट्स द आइडेंटिटी ऑफ अ प्लेस हेरिटेज लिंकेज विद द टूरिज्म। जब भी हम किसी प्रोडक्ट का नाम लेते हैं उसके साथ उस जगह का नाम भी हम लेते हैं। यदि मैं कहूँ नासिक, यदि मैं कहता हूँ ग्रेप्स कमिंग फ्रॉम विच प्लेस, तो नासिक, ऑरेंज नागपुर, कांचीवरम साड़ीज का नाम लेता हूँ तो कांचीवरम, बनारस का नाम बनारसी साड़ीज एंड ब्रोकेट्स का नाम तो बनारस। तो कहीं ना कहीं जब भी हम नाम लेते हैं तो वो प्लेस उसके साथ जो जुड़ा है सफेद एज अ प्रेफरेंस वो भी प्रमोट होता है। यही नहीं, जब भी हम किसी भी जगह पे घूमने जाते हैं हम सर्टेन आइटनरी प्रिपेयर करते हैं कि हम वहाँ जाएंगे तो उस पर्टिकुलर प्लेस पे क्या क्या करेंगे, क्या क्या घूमेंगे बीइंग अ टूरिस्ट। यदि मैं एज अ टूरिस्ट दिल्ली से बनारस जा रहा हूँ तो मैं कोशिश करूँगा कि वहाँ के घाट, रिवर बॉडीज इंजॉय करूँ, मंदिर और अदर इंस्टीट्यूशन को विजिट करूँ। यही नहीं, जब मैं जा रहा हूँ तो मैं कोशिश करूँगा अपने परिवारजनों के लिए, अपनी फैमिली मेंबर्स के लिए भी वहां से मैं कुछ खरीद के लाऊं। तो जब भी हम सर्च करते हैं किसी पर्टिकुलर प्लेस के बारे में, डेफिनेटली वहां पे जो फेमस प्रोडक्ट होता है हम उसको वहां खरीदने की कोशिश करते हैं। बनारस विजिट करने के लिए जैसे ही आप तैयारी करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बनारस की साड़ियाँ बहुत फेमस है। तो मैं यदि विजिट कर रहा हूँ बनारस, तो डेफिनेटली मैं चाहूँगा कि वहां से बनारसी साड़ियाँ मैं अपनी फैमिली को ले आऊँ। यही नहीं,
कई बार उत्सुकता होती है कि वहां से ही ये साड़ी क्यों फेमस है, किस तरीके से इसको प्रोटेक्ट किया गया है, क्या खासियत है कि ये वहीं के क्षेत्र से फेमस है। उसको समझने के लिए वहाँ के जो मेरे वीवर्स हैं, जो फैमिलीज इन्वॉल्व हैं, जो उसके वीविंग पैटर्न्स में कहीं ना कहीं ब्रोकेड से में वो ट्रेडिशनल नॉलेज को उन्होंने सेव किया हुआ है, जो एक्सप्रेशंस जो उनके ब्रोकेड्स में दिखती हैं, उनको समझने के लिए मैं वहाँ के लोगों से मिलूंगा, बातें करूँगा। ये सब कहीं ना कहीं टूरिज्म को भी प्रमोट करते हैं। कोई इंसान, एक और एग्जाम्पल मैं ले लूँगा कि नासिक ग्रेप्स एंड वाइन के बारे में आपने सुना होगा, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को डिस्कस किया था। तो नासिक यू नो ग्रेप्स के ऑथराइज यूजर्स इवन नासिक वाइन के भी नाम है सुला सुमो, इस साल में एक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करती हैं। ये फेस्टिवल में लोगों को इनवाइट करती हैं कि अंगूर की खेती को समझा जाए कि कैसे होती है, किस तरह के अंगूर वाइन मेकिंग प्रोसेस में यूज किया जाता है, उनका कल्टीवेशन कैसे होता है, उनकी प्रोसेसिंग कैसे होती है, उनकी थ्रैशिंग कैसे होती है, थ्रैशिंग के बाद सैम्पलिंग, बॉटल सारे कुछ बॉटलिंग से लेके फाइनल स्टेज तक मार्केटिंग तक, ये उस फेस्ट में लोगों को बुलाते हैं। लोग वहाँ रुकते हैं, वहाँ उन प्रोडक्ट के सारे प्रोसेसिंग को समझ के टेस्टिंग तक इसको इंजॉय करते हैं। तो ये तरीका है प्रोडक्ट को प्रमोट करने के। तो थ्रू प्रमोशन यू नो जीआई प्रोडक्ट प्रमोशन टूरिज्म भी प्रमोट होता है। इट आल्सो हेल्प इन प्रिजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्स। जब भी किसी प्रोडक्ट को हम जीआई टैग देते हैं जो नेचुरल रिसोर्स कैटेगरी में होती है, उसके लिए जैसे ही जीआई टैग दिया जाता है उसी समय कुछ सर्टेन गाइडलाइंस एंड नॉर्म्स भी इशू किए जाते हैं। वो इसलिए इशू किए जाते हैं कि कहीं ना कहीं उसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन ना हो उस नेचुरल रिसोर्स का, उसको रोकने के लिए। इट ऑल्सो प्रमोट रूरल एंड ट्राइबल इकोनॉमी एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। आप जितने भी आर्ट फॉर्म्स मैंने आपको दिखाए वो आप देखेंगे कहीं ना कहीं बहुत से आर्ट फॉर्म्स आपको रूरल और ट्राइबल एरिया से आ रहे हैं। बिफोर रजिस्ट्रेशन वो जितने भी आर्ट फॉर्म्स थे चाहे रूरल और ट्राइबल एरिया से आ रहे हैं वो लुप्त हो रहे थे। कोई डिफरेंट एसोसिएशन सरकार और स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रयास से अथक प्रयास से उनको जीआई टैग दिया गया। जीआई टैग मिलते ही जो भी लोग उस बिजनेस में जुड़े हुए थे उनके इंटरेस्ट प्रोटेक्ट किए गए प्रोड्यूसर्स के, उनके जो फेक प्रोडक्ट्स बना रहे थे उनको रोकने के राइट मिल गया प्रोड्यूसर्स को, कि मैंने आपको पहले ही पॉइंट्स में समझाया था। इंटरेस्ट प्रोटेक्ट होने लगा तो उसका मार्केट क्रिएट हुआ। मार्केट क्रिएट हुआ तो जो लोग जो उसके रजिस्ट्रेशन से पहले उस लाइक जो फैमिलीज जो जनरेशन टू जनरेशन स्ट्रेट आर्ट फॉर्म को प्रोटेक्ट कर रही थी, जो फैमिली घर चलाने के लिए शहर मूव कर गए थे, छोटे छोटे जॉब करने लगे थे, उनको रियलाइज हुआ कि ये सही वक्त है वापस जाने का, अपनी फैमिली बिजनेस को फिर से आगे अग्रसर करने का और भी ज़्यादा उसमें मेहनत करके फैमिली को एक रिस्पेक्टेबल इनकम प्रोवाइड करने का वो वापस लौट के आए। यही नहीं, सरकार ने टाइम टू टाइम ऐसे लोगों को स्टेट एंड नेशनल अवार्ड से देख के सम्मानित किया। जितने भी नेशनल इम्पोर्टेंट होल्ड करने वाले इंस्टीट्यूशंस हैं लाइक नेफ्ट, ऐसे मास्टर यू नो स्टेट अवार्डीज आर्टिसंस को अपने इंस्टीट्यूट में बुलाया, उनको अपने बच्चों को ट्रेन करवाया उनसे कि कैसे उस क्षेत्र में अपना करियर बना सकते हैं। आज के टाइम बहुत से स्टार्टअप्स ज्योग्राफी इंडिकेशन प्रोडक्ट्स को अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एंड डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के थ्रू प्रमोट कर रहे हैं एंड दे आर आल्सो मेकिंग मनी आउट ऑफ इट। सो दे आर हेल्पिंग इन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एंड सपोर्टिंग रूरल एंड ट्राइबल इकोनॉमी आल्सो। मैं छोटा एग्जांपल और देना चाहूँगा, जैसे कोको कोला बॉटल जो अपने कोका कोला ऐड नहीं है, आपको वॉली पेंटिंग्स को यूज करती है। आप समझ सकते हैं कि कैसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये रूरल ट्राइबल इकोनॉमी को सपोर्ट करता है। जीआई आल्सो प्रोटेक्ट द कंज्यूमर इंटरेस्ट बाय फाइटिंग अगेंस्ट द काउंटरफीट्स। हम कंज्यूमर हैं, जब भी किसी प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया जाता है तो उसमें सर्टेन
लॉज हैं जो सॉल्व करती है, जीआई एक्ट में दिए हुए प्रोविजंस हैं। यदि कोई नकली सामान बेच रहा है बिंग अ कंज्यूमर, मैं इधर या तो अप्रोच कर सकता हूँ ऑथराइज प्रोप्राइटर्स को, जो प्रोड्यूसर्स हैं, कि देखिए ये यहाँ पर नकली सामान बेच रहे हैं, तो वो उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। इवन हम कंसर्न अथॉरिटीज से भी लिख सकते हैं कि यहाँ नकली सामान बेचा जा रहा है, मे बी बनारसी साड़ी के नाम पे, जो सूरत से मशीन मेड साड़ी हैं लेकिन बनारसी साड़ी के नाम पे बेची जा रही है, वैसे केसेस में हम कंप्लेन कर सकते हैं। ऑथराइज प्रोड्यूसर जो हैं वो एक्शन भी ले सकती हैं एज पर द प्रोविजन गिवन टू जी आई एक्ट। मैंने जितने भी प्रोविजन अभी आपको समझाए हैं, कहीं ना कहीं ये मेक इन इंडिया थीम को में हेल्प करती है, ओरिजिनल मेक इन इंडिया थीम को रियलाइज करने में। आप एक पॉइंट देख रहे होंगे, इट प्रोवाइड्स हायर वैल्यू। इसका मतलब ये है कि एक इंसान एक नॉर्मल ऑरेंज वेस्टर्न और ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया से बेच रहा है एक वेंडर, और दूसरा वेंडर नागपुर ऑरेंज बेच रहा है। जो नागपुर ऑरेंज बेच रहा है उसके पास जो ऑरेंज का जो रेपुटेशन है, जो नागपुर रीजन से आने की वजह से है, उस रेपुटेशन की वजह से जो लोग हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, वो प्रीमियम प्राइस पे करने को रेडी होते हैं, क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि हम ओरिजिनल प्रोडक्ट को एंजॉय करें। जीआई टैग्स हेल्प इन गेटिंग प्रीमियम प्राइसेस। इट आल्सो प्रोवाइड लीगल प्रोटेक्शन टू द प्रोड्यूसर्स। मैंने जैसे आप सब लोगों को बताया, जीआई एक्ट में जैसे ही किसी प्रोडक्ट को रजिस्ट्रेशन मिल जाता है, उसके अंदर एक्ट में दिए हुए प्रोविजन के प्रोड्यूसर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Now we will see the provisions of the GI Act, certain provisions. Just wait for a second. आप सब लोग, मैंने ऑलरेडी जॉब इंडिकेशन का डेफिनेशन समझाया, गुड्स क्या क्या हो सकते हैं, जैसे एग्रीकल्चर हैंडीमेड है, एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर हैंडमेड हैंडीक्राफ्ट के अंदर, मे बी नेचुरल रिसोर्स कैटेगरी के बारे में, फूड सब कैटेगरी के बताया, ये गुड्स की कैटेगरी। मैंने आपको प्रोड्यूसर्स बताया कौन कौन हो सकते हैं, जैसे बताया कि एसोसिएशन है या जो भी एक्ट के थ्रू प्रोटेक्टेड हैं वो लोग हो सकते हैं। जब वही लोग बींग प्रोड्यूसर, बींग द ओनर ऑफ दैट पर्टिकुलर यू नो प्रोडक्ट, GI टैग मिल जाता है उन्हें, दे ऑल बिकम द रजिस्टर्ड प्रोप्राइटर ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। ऑथराइज्ड एक टर्म है जिसको मैं बताना चाहूँगा, जो भी उस एसोसिएशन के अंदर और उस एसोसिएशन के थ्रू ऑथराइज होते हैं उस प्रोडक्ट को यूज करने के लिए, इधर एज अ कल्टिवेटर, आर्टिसन और वॉट एवर, दे आर कॉल्ड ऑथराइज। यदि किसी को डेफिनेशन को और भी अच्छे तरीके से समझना है, पढ़ना है, तो सेक्शन 2 ऑफ द जीआई एक्ट को रेफर कर सकते हैं। द कंट्रोल जन ऑफ द पेटेंट डिजाइन एंड द ट्रेडमार्क इज अ रजिस्टर ऑफ जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जीआई रजिस्ट्री, जो कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स एंड रजिस्ट्रेशन प्रोटेक्शन एक्ट 1999 को एडमिनिस्टर करने के लिए बनी है, वो चेन्नई में स्थित है। इस एक्ट में दो चीजें इंश्योर की जाती हैं थ्रू मेंटेनेंस ऑफ अ रजिस्टर। पार्ट ए में मेंटेन किया जाता है रजिस्टर्ड ऑथेंटिकेशन का सारे इंफॉर्मेशन, एंड पार्ट बी में डिटेल्स ऑफ ऑथराइजर जो उसको यूज कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन ऑफ द ऑथेंटिकेशन ऑफ गुड्स इज गिवन क्लास वाइज, जो कि इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स जो है उसके अकॉर्डिंग होता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि किसी एसोसिएशन को किसी क्षेत्र में काफी फेमस किसी कपड़े के व्यवसाय को प्रोटेक्ट करना है, जो पर्टिकुलर काइंड ऑफ कपड़ा, जो प्रोडक्ट है व्यवसाय नहीं, कपड़ा जो है फेमस है, चाहे वो सिला हुआ कपड़ा है तो क्लास 25 में, नहीं सिला हुआ कपड़ा है, प्लेन कपड़ा है, तो क्लास 24 में अकॉर्डिंगली फाइल करना।
सर्टेन चीजें हैं जो जीआई नहीं दी जा सकती हैं, उनके लिए सेक्शन 9 में इंफॉर्मेशन है, जैसे कि वो ट्रेडमार्क नहीं होना चाहिए, लॉडेटरी नहीं होना चाहिए, वल्गर नहीं होना चाहिए, किसी सेक्शन ऑफ द सोसाइटी के सेंटीमेंट्स को हर्ट ना करना चाहिए, चाहे रिलीजियस हो नॉन रिलीजियस हो, ऐसे टर्म्स को जीआई नहीं दिया जाता है, इवन वैसे टर्म्स जो जेनरिक हो चुके हैं, व्हेन आई एम सेइंग जेनरिक, When I'm saying generic, generic का मतलब होता है कि बहुत कॉमन हो चुके हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैसूर डोसा का एग्जाम्पल दूंगा, मैसूर डोसा आज के टाइम में आपको मैसूर में ही नहीं, दिल्ली, मुंबई, कैलकाटा, इलाहाबाद, चंडीगढ़, पंजाब में हर जगह बनाया, इवन घरों में बना सकते हैं, तो आप उसकी टेरिटरी को आप कन्फाइन नहीं कर सकते, आप उसको एक प्रदेश में सीमित नहीं कर सकते, इतना जेनरिक हो गया, तो ऐसे टर्म को हम जीआई नहीं देते, हम जीआई As per the preamble of the GI Act, सिर्फ products के लिए देते हैं, living or जो भी organisms हैं हम उनके लिए नहीं देते, services के लिए नहीं देते, for example yoga being falling under even though it's a traditional expression but cultural expression but it cannot be protected because it's not a product. Sorry. There is prohibition of few things like assignment, transmission, licensing, pledging, mortgaging, any other such agreement in respect of job notification. जैसा कि आपने उस सब लोगों ने पहले ही बताया था, job notification में एक कमिटी को दिया जाता है, तो उसका assignment, जो ये मैंने चीजें बोली हैं, ये सारे terms, ये सारे rights एक individual के होते हैं, क्योंकि GI committee rights इसलिए prohibited है. जो offence and penalties क्या क्या हैं, यदि किसी को समझना है, पढ़ना है, तो मैं उसको रेफर करूंगा कि चैप्टर 8 ऑफ द एक्ट को पढ़े, ताकि बीइंग अ कंज्यूमर वो अपने राइट्स को बेटर समझ पाएगा. जीआई का प्रोटेक्शन भी लाइकवाइज ट्रेडमार्क 10 इयर्स के लिए दिया जाता है, जो एसोसिएशन उसको हर 10 साल पे रिन्यू करा सकती है. जीआई एप्लीकेशन जो होता है उसमें बहुत छोटे छोटे इंफॉर्मेशन जीआई ए फॉर्म में दिए जाते हैं, उसमें जैसे कि एसोसिएशन के बारे में इंफॉर्मेशन कि एसोसिएशन कैसे उस कम्युनिटी के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है, ये एस्टेब्लिश करना होगा, गुड्स का लोगो देना होगा, वो जो गुड्स है उसके मैन्युफैक्चरिंग या कल्टीवेशन प्रोसेस को एक्सप्लेन करना होगा कि उसकी यूनिकनेस क्या है, कैसे उस प्रदेश में वो फेमस है, ये एस्टेब्लिश करना होगा, उसके लिए कुछ एविडेंसेस जैसे गजेटियर्स से या कोई पुराने आर्टिकल्स या बुक में यहाँ मेंशन है उसको कोट कर सकते हैं. आपको ये क्षेत्र समझ करना होगा कि ये क्षेत्र में ही पर्टिकुलर वो प्रोडक्ट फेमस हो, यहीं पाया जाता है, यहीं पे कल्टीवेट होता है, यहीं पे प्रोड्यूस होता है, उसके लिए आपको वहाँ के किसी गजेटेड ऑफिसर से उसके मैप को सर्टिफाई करवा के विद द फीस सबमिट करना होगा चेन्नई में. जैसे ही आप एप्लीकेशन सबमिट करेंगे, जीआई इंडस्ट्री इसको एग्जामिन करके एक एक्सपर्ट्स की मीटिंग होती है, वो सेटअप करेगी, उसमें जो 7 एक्सपर्ट्स होते हैं, एक कंट्रोलर जनरल होते हैं जो रजिस्ट्रार ऑफ जीआई है, जॉब ऑथेंटिकेशन है, एक सीनियर मोस्ट डिप्टी रजिस्ट्रार होंगे, ये दो लोग गवर्नमेंट ऑफिस की तरफ से होते हैं, बाकी जो 5 लोग एक्सपर्ट्स होते हैं वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट से जुड़े होते हैं. जैसे यदि फूड स्टफ है तो मे बी कोई फूड एक्सपर्ट हो या फूड टेस्टिंग इंस्पेक्टर हो या फूड क्वालिटी इंस्पेक्शन बॉडी, वहां से एक्सपर्ट्स बुलाए जा सकते हैं. या टेक्सटाइल प्रोडक्ट है तो इंस्टीट्यूशन लाइक निफ्ट है,
So this is all about the GI. And now I'll be talking about career opportunities. Okay. So चीज़ों को प्रॉपरली कन्वे करने में, फॉर्म्स फिल करने में, रिप्लाई सबमिट करने में हेल्प करते हैं। कई बार क्या होता है, ऑफिस के ऑब्जेक्शंस होते हैं जो प्रोप्राइटर्स को समझ नहीं आते हैं कि ये पेटेंट एजेंट, ट्रेडमार्क एजेंट, उनको ये इन्फॉर्मेशन प्रोप्राइटर को देते हैं क्या क्या रिक्वायरमेंट ऑफिस ने मांगी, समझाने की पूरी कोशिश करते हैं। आपके पास GRF, SRF इन फैसिलिटेशन सेंटर्स बनने का भी ऑप्शन है। यदि किसी को इन फ्यूचर लिटिगेशन के क्षेत्र में जाना है तो पेटेंट लिटिगेशन, ट्रेडमार्क लिटिगेशन ऑलवेज ओपन है। इवन कुछ लोग चाहें तो प्राइवेट सेक्टर्स में R&D डिपार्टमेंट्स में भी काम कर सकते हैं। आज के टाइम बड़ी बड़ी कंपनियां R&D डिपार्टमेंट्स रखती हैं जहां पे आप IPR के क्षेत्र में कुछ ना कुछ रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर सकते हैं। सो दिस इज ऑल अबाउट करियर अपॉर्चुनिटीज। मैं थोड़ा ये भी बताना चाहूँगा कि हमारा एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो नागपुर में स्थित है, जिसका नाम है राजीव गांधी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड मैनेजमेंट। ये इंस्टीट्यूट ऑनलाइन एंड फिजिकली दोनों तरीके से ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है फॉर ऑल काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लाइक पैटेंट, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, डिजाइन, GI, सेमीकंडक्टर, एवरीथिंग। तो किसी को इन फ्यूचर किसी भी तरीके के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में कोई ट्रेनिंग यदि करनी है, कुछ इन्फॉर्मेशन जानना है, तो ये लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं rgnipm.ipo@nic.in पे ईमेल करके, या हमारी जो वेबसाइट है ipindia.gov.in यहाँ पे भी विजिट करके आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। नाउ आई विल बी आस्किंग फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम ऑडियंस and they can answer us by unmuting themselves or chat box में लिख सकते हैं। तो आप सभी ready हैं? May I ask question to all? तो आप slide पे देख सकते हैं what protects the intellectual property created by fashion designers? यदि किसी फैशन डिजाइनर ने कोई प्रोडक्ट बनाया है तो किस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के अंदर उसको प्रोटेक्शन वो ले सकते हैं? आप सब लोगों ने आई थिंक कॉपीराइट एंड डिजाइन दोनों का प्रेजेंटेशन सुना होगा, तो मैं थोड़ा लिमिट कर रहा हूँ आंसर को, चाहे तो आप गुड राइट आंसर इज डिजाइन, क्योंकि क्वेश्चन में आंसर खुद छिपा हुआ है। डिजाइनर्स जो हैं जितने भी प्रोटेक्शन सीक करते हैं वो डिजाइन IP राइट्स के अंदर प्रोटेक्शन लेते हैं, और यदि वो किसी कैटलॉग का प्रोटेक्शन ले रहे हैं, कोई मतलब उन्होंने ढेर सारे डिजाइन का कैटलॉग बनाया हुआ है, वो कैटलॉग का प्रोटेक्शन लेना है तो वो कॉपीराइट के अंदर ले सकते हैं। व्हाट प्रोटेक्ट्स द एडवांस डिस्क ब्रेक फॉर बाइक डेवलप्ड बाय एन इन्वेंटर्स? ऑप्शंस आर कॉपीराइट, ज्योग्राफिक इंडिकेशन, पैटेंट, डिजाइन, ट्रेडमार्क। यदि एक इन्वेंटर है, उसने कुछ इन्वेंशन किया है, फोकस ऑन द वर्ड इन्वेंटर्स एंड इन्वेंशन,
तो ऐसे इन्वेंशन वाले वर्ड आपने प्रेजेंटेशन में सुने होंगे, उनका प्रोटेक्शन कहाँ पे करेंगे? ट्रेडमार्क, डिजाइन, पैटर्न, जॉब इंडिकेशन या कॉपीराइट? क्योंकि जो ये वर्ड इन्वेंशन है कहीं आपने ट्रेडमार्क में तो नहीं सुना होगा। राइट आंसर इज पैटेंट्स, क्योंकि ये जो इन्वेंटर्स की राइट्स होती हैं वो पैटेंट में ही प्रोटेक्टेड होती हैं। ठीक है, जब वो पैटेंट्स को प्रोडक्ट को जब उन्होंने प्रोटेक्शन ले लिया उसको, फिर एक लेबल एंड लोगों से यदि कमर्शलाइज कराना हो तो ट्रेडमार्क के अंदर आएंगे। यदि प्रोडक्ट में कोई स्पेसिफिक डिजाइन है तो डेफिनेटली दे कैन गो फॉर डिजाइन प्रोटेक्शन आल्सो। सो इस तरह से वो आगे बढ़ता जाता है। इनिशियली जो इन्वेंटर्स हैं जो प्रोटेक्शन है वो पैटेंट्स नहीं लेते। विच ऑफ दीज हैज अ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, इनमें से कौन ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है? BMW, नागपुर ऑरेंज, आरएन मशीन, प्ले स्टेशन, वर्ल्ड वाइड वेब। मैंने काफी बार इस प्रोडक्ट का नाम लिया है अपने प्रेजेंटेशन में, तो आई होप इजिली आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे। बहुतों ने इंजॉय भी किया है इसको। राइट आंसर नागपुर ऑरेंजेस। वॉट डज अ ट्रेडमार्क प्रोटेक्ट? एक ट्रेडमार्क के अंदर क्या क्या प्रोटेक्ट हो सकता है? क्या इन्वेंशन प्रोटेक्ट हो सकता है? अ वर्क ऑफ आर्ट, लोगो, नेम, ब्रांड्स और सीक्रेट फॉर्मूला। ट्रेडमार्क के अंदर आप क्या प्रोटेक्ट कर सकते हैं? मैंने ट्रेडमार्क के स्टार्टिंग में ही समझाया था प्रेजेंटेशन में, जो पहली चीज थी यही कि क्या क्या प्रोटेक्ट, क्या क्या चीज प्रोटेक्ट किया जा सकता है एज अ ट्रेडमार्क। ट्रेड के लिए आप क्या यूज करेंगे? ट्रेड से रिजेम्बलेंस, जैसे आपने देखा ट्रेडमार्क लिखा हुआ है तो उसका सिनोनिम्स वर्ड कुछ मेंशन है इसमें, वर्क ऑफ आर्ट और मे बी ब्रांड्स, लोगो। लोगो इज राइट थिंग। सो लोगोस, नेम एंड ब्रांड्स आर प्रोटेक्टेड अंडर ट्रेडमार्क। हाउ लॉन्ग कैन पेटेंट लास्ट? कितने सालों के लिए पेटेंट को प्रोटेक्शन मिलता है? दिस वाज द लास्ट क्वेश्चन, देन फोरम विल बी ओपन फॉर क्वेश्चन आंसर राउंड फ्रॉम स्टूडेंट्स, लाइक स्टूडेंट फैकल्टी विल मेक एंड आस्क क्वेश्चंस फ्रॉम अस। या राइट आंसर इज 20। नाउ फोरम इज ओपन फॉर क्वेश्चंस फ्रॉम स्टूडेंट एंड फैकल्टी, दे कैन आस्क एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनी काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, एंड द एक्सपर्ट्स आर सिटिंग हियर विद मी, दे विल बी आंसरिंग यू ऑल। 20 years is the right answer for patents. So, कोई भी कुछ भी क्वेश्चन या तो चैट बॉक्स में लिख सकते हैं या हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं अपने आप को अनम्यूट करके। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछिए, किसी भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, कोई भी डाउट अगर कुछ भी ना सम... समझ सकते हैं। एक क्वेश्चन से दिमाग में नहीं आ रहे हैं तो आप हमारे जो कांटेक्ट डिटेल्स हमने जो मेंशन किए हैं थ्रू योर कोऑर्डिनेटर इवन हमें अप्रोच करके समझ सकते हैं, पूछ सकते हैं। ठीक है, और बाकी मैंने आप लोगों को बताया कि ये सारे इंफॉर्मेशन आईपी इंडिया वेबसाइट पे अवेलेबल है। सर, व्हाट आर द चैलेंजेस ऑफ आईपीआर? मैम, चैलेंजेस तो बहुत से हैं। पहला चैलेंज तो ये है जिसके लिए हम ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स यू नो मिशन लॉन्च किया गया कि लोगों को जो अपने आसपास के जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज हैं उनसे जुड़ी हुई जो राइट्स हैं उनका नॉलेज नहीं है। जैसे मैं एक एग्जांपल लूंगा कि जैसे एक बच्चा है स्कूल में, वो काफी क्रिएटिव वर्क्स करता रहता है, वो स्टोरीज लिखता है, वो पोएम लिखता है इनिशियल डेज में अपने स्कूलिंग के,
तो वो उसको नहीं पता है कि वो उसका प्रोटेक्शन करवा सकता है आगे, ताकि कोई उसकी कॉपी ना कर सके। कोई प्रोजेक्ट बनाता है यदि स्कूल और कॉलेज में, उस प्रोजेक्ट की कॉपी ना हो, कॉपीराइट के अंदर प्रोटेक्शन ले सकता है। कल वो फ्यूचर में जाके एक साइंस ग्रेजुएट बनता है, तो यदि वो IIT या पॉलिटेक्निक में है, कुछ इन्वेंट कर रहा है, तो उसके वो राइट्स को प्रोटेक्ट करके, प्रोडक्ट को कमर्शलाइज करके अपनी लिवलीहुड में भी सपोर्ट कर सकता है, सोसाइटी को भी कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो हमारे जो आसपास के जो राइट्स हैं उनके बारे में हमें पता ही नहीं। GI जैसे हम एग्जांपल लेंगे, हम सुबह उठते हैं, हम चाय पीते हैं, लोगों को पता ही नहीं है कि वो दार्जिलिंग से ही क्यों फेमस है, क्यों नहीं वो चाय दिल्ली में उगती है, इन सब चीजों के बारे में लोगों को पता ही नहीं। दूसरा चैलेंज ये है, जिन लोगों को थोड़ी बहुत नॉलेज है उनको प्रोसेसिंग का नहीं पता है। दैट्स वाई कई बार हम वेबिनार के थ्रू या फिजिकली जाके लोगों को ट्रेनिंग देते हैं, लोगों को इन्फॉर्मेशन देते हैं, सेंसिटाइज कराते हैं कि प्रोसेसिंग क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, फीस क्या है, थोड़ा बहुत बताते हैं, यदि ये इन्फॉर्मेशन कहाँ मिल सकती है, ये लोगों को बताते हैं। इसके बावजूद भी हमें चैलेंजेस फेस करने होते हैं। कई बार एप्लीकेंट अप्लाई तो करते हैं बट उनको ये नहीं पता होता है कि उनको प्रोटेक्शन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। सही है। तो चैलेंजेस तो बहुत हैं, और उन चैलेंजेस को कर्टेल करने के लिए ये वेबिनार और इस तरह के मिशन लॉन्च टाइम टू टाइम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती रहती है। वेलकम। एंड इन फ्यूचर यदि स्टूडेंट्स या इवन फैकल्टी किसी को भी कोई क्वेश्चन जानना है, सो दे कैन राइट टू अस थ्रू कोऑर्डिनेटर एंड इवन दे कैन विजिट आवर वेबसाइट। सो आई होप देयर इज नो क्वेश्चन कमिंग फ्रॉम स्टूडेंट इवन और फ्रॉम द फैकल्टी। So we can end the session if you allow, ma'am. Answer. Sorry. Thank you, Abhishek sir, for providing valuable information on the topic geographical indication, also question answer. Now I like to invite Dr. Manjubala Yadav ma'am for words of thanks. Please, ma'am. Thank you, sir. Thank you. So thank you, sir, for your very nice presentation and the question answer session. It was very nice, sir. The whole presentation of all the speakers, we enjoyed a lot and we learned a lot, sir. Now in the end, for the vote of thanks, I would like to extend our sincere thanks to our patron, our principal, sir, Dr. Jayant Kumar Vijayvargiya, sir, who gave us the opportunity to organize such a conference, such a workshop. And he's always very supportive. I also thank our esteemed guest, Dr. Raghuraj Parihar, sir, a regional assistant director, Commissionerate College Education. I owe special thanks to the Department of Promotion of Industry and Internal Trade, Ministry of Commerce and Industry, Government of India, for sharing such valuable and knowledgeable information on patent, design, copyright, geographical indications, and trademarks through their esteemed speakers, Dr. Vinita, Dr. Mr. Rahul Dhakar, sir, Mr. Devesh Kumar Lodi, Mr. Abhishek, sir. I want to congratulate the coordinator of this workshop, Dr. Monica, ma'am, and organizing secretary, Dr. Mr. Rambilas, for their laudable efforts. Sincere thanks to the organizing technical advisory committee who organized such informative and effective workshop on patent and design. Lastly, I want to thank all those who directly and indirectly helped in making this workshop successful. Thank you very much, sir. Thank you, ma'am, for such a lovely words. And thank you, students and faculty. आपने हमारे साथ इतना समय हमें समय दिया IPRs को समझने के लिए. And इसके लिए thank you, everyone. Thank you. Thank you. एक मिनट सर, एक मिनट। यस, असिस्टेंट डायरेक्टर, रीजनल डायरेक्टर, कोटा रीजन, अभी हमारे बीच में आ चुके हैं, तो दो वर्ड सर। Mm-hmm.
कार्यक्रम के प्राचार्य एंड पैटर्न डॉक्टर जयंत कुमार जी, कोऑर्डिनेटर मोनिका दक्षिणी जी, को कोऑर्डिनेटर मंजुबाला यादव, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी राम विलास मीणा जी, और इस वर्कशॉप को चार चांद लगाने के रूप में बाहर से पधारे स्पीकर्स डॉक्टर लक्ष्मी मीणा, डॉक्टर विनीता सवाल, अभिषेक कुमार पांडे जी, देवेश कुमार लोधी जी और सभी हमारे केमिस्ट्री फैकल्टी के मेंबर्स। जैसा कि पहले भी इन्हीं स्पीकर के द्वारा जेडीबी कॉलेज में मैंने इस कॉन्फ्रेंस को सुना है, शायद सभी साथियों को इससे बहुत बेनिफिट होगा और ये बेनिफिट विशेष तौर से शिक्षा जगत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें हम लोगों के जो ज्ञानवर्धन की जो बातें कही गई है उसमें ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह से हमारी जो फिजिकल प्रॉपर्टी होती है उस फिजिकल प्रॉपर्टी की सुरक्षा के लिए रजिस्ट्री पट्टा का सहारा लिया जाता है, ठीक उसी तरह से हमारी जो बौद्धिक संपत्ति है या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है इसको संरक्षण प्रोटेक्शन करने के लिए जो IPR भारत सरकार के द्वारा इसमें पूरे संसार में WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत WIPO के द्वारा वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंतर्गत पूरे विश्व में 1967 में इसकी स्थापना की गई थी और पूरे संसार के देशों को WIPO के द्वारा ये कहा जाता है कि आप अपने अपने देश में IPR से संबंधित कानून बनाएं और इस प्रॉपर्टी का संरक्षण प्रदान करें। इसी हेतु बार बार यहाँ पर जो स्पीकर है ये सभी दिल्ली ऑफिस से हैं, तो शायद आप सभी जो भागीदार है इनको नॉलेज मिला होगा कि किस तरह से पेटेंट या डिजाइन या ट्रेडमार्क या कॉपीराइट किया जाता है, इसकी जानकारी मिली होगी आपको, नॉलेज में वृद्धि हुई होगी। तो इस मौके पर यही कहना चाहूँगा कि शिक्षा जगत में होने के नाते जिस तरह से पूरे विदेश में जो इनकम होती है, जो सामान की जो वैल्यू होती है उससे ज़्यादा हमारे को ब्रांड वैल्यू से इकोनॉमी की बढ़ोतरी होती है, ऐसी कंडीशन में भारत सरकार से भी मैं यही अनुरोध करना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इन कानूनों के बारे में जानकारी हो, ताकि जो आपके न्यू क्रिएशन ऑफ माइंड में जो आपकी जो सोच है उससे हमारे इंडस्ट्रियल लेवल को फायदा हो, हमारी शिक्षा जगत को फायदा हो, चाहे आर्टिस्ट वर्क हो, चाहे लिटरेरी वर्क हो, चाहे किसी फिल्मी गाने से संबंधित हो। इस मौके पर मैं ये भी कहना चाहूँगा जैसे कुछ गाने, जैसे मान लो कि राजस्थान के कुछ जो कल्चरल प्रोग्राम है गाने हैं, तो वे लोग जानते नहीं है कि इनका अगर हम पेटेंट या इनका जो अगर कॉपीराइट या जो भी हम कराना चाहते हैं तो उसको किस तरह से उसको बेनिफिट मिलेंगे, केवल वो जानते नहीं है। तो एक आय का जो साधन है तो ये वर्कशॉप हमारे लिए केवल लेक्चर सुनने के लिए नहीं है, लेकिन आप लोग इसकी जानकारी जगह जगह लोगों को पहुंचाएं और हमारे जो दिमाग की जो उपज है उस उपज का संरक्षण करें, ताकि आपकी आर्थिक स्थिति उन्नत हो और देश को फायदा हो। इसी हम केवल नौकरियों पर निर्भर नहीं रहे। इस मौके पर उन्हें हमारे जो केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के हमारे स्पीकर्स को, हमारे प्राचार्य जी को, सभी साथियों को इस सफल वर्कशॉप के आयोजन के लिए बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, धन्यवाद देना चाहता हूं कि इस तरह की भी जो वर्कशॉप है भविष्य में आयोजित की जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू, थैंक यू सर। थैंक यू सर, एंड डेफिनेटली हम फ्यूचर में भी यदि इंस्टीट्यूशन चाहेगी तो हम इस तरह के प्रोग्राम करवाएंगे बच्चों के लिए, यदि इंस्टीट्यूशन रिक्वेस्ट करे तो डेफिनेटली हम। थैंक यू सर, परियार सर ने बहुत ही बिजी समय में हमारे लिए समय निकाला, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद सर आपका भी, बहुत धन्यवाद। ठीक है, तो फिर हम यहाँ सेशन एंड कर सकते हैं। बिल्कुल, ओके, थैंक यू सर, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सर।